بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسادة الأتقياء وسيد المرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وأهل بيته وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى إما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله العظيم قابل احترام علماء کرام معزز دوستو بزرگو عزیز نوجوانو یہ جو مجلس تحفظ ختم نبوت کے تحت پوری ریاست میں مختلف علاقوں میں ایک روزہ تفہیم ختم نبوت ورکشاپ رکھا جا رہا ہے اس کا مقصد ختم نبوت کی برکت سے ملی ہوئی ہدایت کی حفاظت کرنا ہے اور ختم نبوت کے عقیدے کو نقصان پہنچانے والوں کی شرارتوں سے اور ان کی سازشوں سے مسلمانوں کو آگاہ اور باخبر رکھنا ہے اسی سلسلے میں کل سے عصر تک آپ لوگ مختلف عنوانات پر ہمارے علماء کرام سے خدام ختم نبوت سے باتیں سنتے رہے اور میں سمجھتا ہوں کہ حاضرین و شرکا کو اس سلسلے میں روشنی ملی اور حالات سے باخبر ہونے کا موقع ملا اور بہت سی چیزیں جو آپ پہلے سے سیکھے ہوئے نہیں تھے وہ ان مجالس کے ذریعے آپ کے علم میں آ سکیں ابھی آخری نشست ہے اور جو عنوان ہے یہ بہت پرانا ہے آپ نے جو فتنوں کے بارے میں کل سے اب تک سنا یہ سب نئے فتنے ہیں اور جو اب میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں یہ سب سے پرانا فتنہ ہے اور قدیم فتنہ ہے اس کو ہم یہ کہہ سکتے ہیں تمام فرقے اسی فتنے سے پیدا ہوتے ہیں یہ ان کی اماں ہے اصل ہے جڑ ہے اور وہ ہے انکار حدیث انکار حدیث کوئی بھی نہیں کرتا اس لیے لوگ سمجھ نہیں پاتے اصل اس کا پورا عنوان ہے انکار حجیت حدیث اور اس کا مفہوم یہ ہے کہ حدیث کے دلیل ہونے کا انکار دین کے ثبوت کے واسطے کسی حکم کے اثبات کے واسطے شریعت کے کسی مسئلے کے ثابت ہونے کے واسطے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ احادیث جو صحت سند کے ساتھ ہم تک پہنچی ہیں وہ اہل السنت والجماعت کے نزدیک حجت ہیں حجت ہیں یعنی اتھینٹک ہیں ان کے ذریعے سے بات ثابت کی جا سکتی ہے ان کے ذریعے سے حلال و حرام بھی ثابت ہوتا ہے جائز و ناجائز کی دلیل نبی کی حدیثیں بنتی ہیں یہ ہم مانتے ہیں اور جو لوگوں کی اب بات کرنا چاہ رہے ہیں وہ اس کے حجت ہونے کا انکار کرتے ہیں ورنہ انکار حدیث چونکہ انکار حدیث کرتے ہی عام مسلمان بھی پکڑ لے گا کہ بھئی آپ حدیث نہیں مانتے تو ہم آپ کو کیسے مسلمان سمجھے کوئی بھی پکڑ لے گا اس لیے وہ انکار حدیث نہیں کرتے انکار حجیت حدیث کہتے ہیں یعنی حدیث شریف کے دین کے ثبوت کے لیے دلیل بننے کا انکار کرتے ہیں دلیل صرف قرآن ہے قرآن کے علاوہ کوئی چیز دلیل نہیں یہ ان کا کہنا ہے یہ سلسلہ بہت پہلے شروع ہو گیا
कहा जाता है कि खवारिज का जो तरीक़े इस्तिदलाल था शुरू में यही था कि वो कुरान करीम की आयतों से अपनी बात साबित करते थे और उन आयतों को समझने के लिए हदीस के मदद लेने की ज़रूरत नहीं समझते थे। कुरान की आयत तो लेंगे लेकिन उसकी समझने के लिए नबी की ज़रूरत नहीं समझते थे, अपनी अक़ल को काफ़ी समझते थे। और ऐसी ऐसी बातें कहते थे जो उस दौर में भी हैरत अंगेज थी, जैसे इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह कहते थे खवारिज, यानी हज़रत अली के ज़माने में पैदा होने वाला एक फ़िरका जो उस दिन से लेके आज तक ख़त्म नहीं हुआ, हर जगह मौजूद है, शक्लें बदल बदल के, हर ज़माने में नए नए अंदाज में, नए नए अंदाज में फितने पैदा करते हैं इस्लाम में, ख़त्म कभी नहीं हुए, तब से अब तक है। और उन्होंने बहुत से फ़िरके वजूद में लाए हैं, मुख्तलिफ नामों से आए हैं, सरिश्त वही है, जान वही है। इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह क्या है, ये हज़रत अली और हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा के दरमियान में एक मसले में इख्तलाफ हुआ, उसकी तफसील में जाऊँगा तो बात लंबी हो जाएगी। मुख्तसर ये है कि सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खलीफ़े राशिद सुवम, इन पर कुछ लोगों ने गलतफहमियों की बुनियाद पर और कुछ खारिजी साजिशों से मुतासिर होकर एक इल्ज़ामात लगाए गए और फिर उनके ख़िलाफ़ शिद्दत पैदा हुई, सख्त तरीन एहतजाज हुआ, बिल आखिर वो मज़लूम हालत में शहीद हो गए। शहीद करने वाले बलवाई थे, ज़्यादती करने वाले थे, पर मुसलमानों में से ही थे। सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कूफा में रहते थे, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उस वक़्त तक मदीने ही में रहते थे, उनके बाद हज़रत अली खलीफा हुए। हज़रत मुआविया ने अमीरुल मोमिनीन से ये दरख्वास्त की कि हज़रत उस्मान के कातिलों से बदला लिया जाए, उनको भी कत्ल कर दिया जाए, क़िसास जो इस्लाम का एक कानून है। ये मसला क्या है अपनी जगह, उसकी हकीकत क्या है, यहाँ हमको इससे बहस नहीं, हम इस मौजू पे बात नहीं कर रहे हैं, बल्कि ये बताना चाह रहे हैं कि इस इख्तलाफ़ में दो जंगें हुई हज़रत मुआविया और हज़रत अली के दरमियान में। पहली वाली को जंगे जमल कहते हैं, जमल ऊंट को कहते हैं, हज़रत आयशा भी हज़रत मुआविया की हिमायत में ऊंट पर बैठ के तशरीफ़ लाई थी और उनका ऊंट जो है गिर गया था, उस पर से हज़रत आयशा गिर गई थी, तो इसलिए इसका निस्बत हो गई जमल के साथ, इसे जंग जमल कहते हैं। कुछ दिनों के बाद फिर यही मसला उठा और सिफीन, मदीने के बाहर एक मकाम का नाम है सिफीन मकाम, के ऊपर फिर से एक जंग हुई। इस जंग में हज़रत मुआविया ने देखा कि हज़रत अली के लश्कर के लोग मुसलसल हमला कर रहे हैं और बहुत ही जी जान से लड़ रहे हैं, और हज़रत मुआविया के लश्करियों के यके बाद दीगरे ख़त्म होते चले जा रहे हैं, मक्तूल होते चले जा रहे हैं, तो मुनासिब ये समझा कि इस जंग को ख़त्म करना चाहिए। इसलिए हज़रत मुआविया ने हज़रत अली से कहा कि बजाय जंग करने के हकम बना लिया जाए, मैं एक का नाम लेता हूँ एक सहाबी का, आप एक सहाबी का नाम लीजिए, इन दोनों को ये मसला से पुर्द कर देंगे, वो जिस जो भी तय करें मैं भी मान लूँगा, आप भी मान लेंगे। हज़रत अली ने फरमाया कि अस्सुल्हु खैर, बहुत अच्छा है, हकम बना लिया जाए, जंग बंद कर दी जाए, हम भी देख रहे हैं कि नुकसान हो रहा मुसलमानों का। चुनाचे दो सहाबा मुंतखब हुए और हज़रत अब्दुल्ला इब्न अमर इब्न अल आस
और हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाहु अन्हुमा, ये क़िस्सा उनको सपुर्द करके उनका लश्कर भी चला गया, उनका लश्कर भी चला गया। इनको हकम बनाया गया। हकम के माने दोनों की बात सुनकर फैसला देना कि कौन हक पर है, उसको हकम कहते हैं। ये कंप्रमाइज़ है, दो फरीक एक तीसरे आदमी को बिठा करके सरेंडर हो जाए कि भाई आप तय कर दीजिए, हम मान लेंगे, अल्लाह रसूल की तालीमात की रोशनी में बोल दीजिए कि मैं गलत हूँ, ये गलत है, ये तय कर दीजिए। ये बहुत अच्छा तरीक़ा है, ये सुलह है, इसको कंप्रमाइज़ कहते हैं। आजकल पुलिस भी काउंसिलिंग के नाम पे यही कर रही है, दोनों की बातें सुन के इनको कुछ समझा के, इनको कुछ समझा के किस्सा ख़त्म कर देना चाहिए। तो कोशिश कर रहे हैं कि काउंसिलिंग हो जाए मियां बीवी के दरमियान में कंप्रमाइज़। ये भी एक ऐसी शक्ल थी और अच्छी शक्ल है, इस्लाम इसको तरजीह देता है, पसंद करता है। इसलिए हज़रत मुआविया ने भी सहाबी होने के बावजूद इसको पेश किया, हज़रत अली बाबुल इल्म हैं, उन्होंने भी इसको कबूल किया। जब ये चीज़ तय हो गई तो जंग भी बंद हो गई, किस्सा ख़त्म हो गया। अब इनके ज़िम्मे था कि ये लोग तहकीक करके फ़ैसला करें। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की फ़ौज में से कुछ लोग ये कहकर अलाहदा हो गए कि किसी इंसान को हकम बनाकर हज़रत अली ने, अमीरुल मोमिनीन ने बहुत बड़ी गलती की। हकम तो क़ुरान होता है और उसके लिए आयत पेश करते थे, इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह, हुक्म सिर्फ़ अल्लाह का चलेगा और क़ुरान ही फ़ैसला करेगा। अब इतनी मोटी बात थी कि भाई क़ुरान बोलता नहीं है, क़ुरान सुनता नहीं है, क़ुरान तो सिर्फ इल्म देता है, कोई इंसान ही तो समझेगा क़ुरान में क्या है, और इंसान ही बताएगा कि ये क़ुरान कह रहा है, नबी बताएंगे कि क़ुरान ये कह रहा है, क़ुरान ख़ुद तो नहीं बोलता। लेकिन इन अहमकों ने इसकी बुनियाद पर हज़रत अली से खुरूज कर लिया, इसीलिए खारिजी कहलाए और अलग हो गए और जाके एक हरूरिया नाम के मकाम पे बैठ गए। जाकर कई सौ लोग थे जो एक साथ इस बात पे होता नहीं कि जब भी कोई बात कोई कहता है ना तो 10 आदमियों के सामने कहो तो 2-4 का दिमाग उसके मुआफिक हो जाता है, अरे अरे हाँ भाई बात तो सही कह रहे, बात तो सही कह रहे, ऐसे कहते, सतही बात जल्दी समझ में आ जाती है। तो कई सौ लोग अलग हो गए थे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सैयदना अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अनहुमा को भेजा कि जाओ ज़रा उन लोगों से बात करो, क्या हो गया है इन लोगों को, क्यों ऐसी हरकत कर रहे हैं। गए तो उन्होंने एक को अमीर बना लिया था, उस अमीर ने बात की, वो जितने बातें पेश करता था सब कुरान मजीद से पेश करता था, हर बात एक आयत पेश करके बताता था, इसके ख़िलाफ़ किया अमीरुल मोमिनीन ने, इसके ख़िलाफ़ किया अमीरुल मोमिनीन ने। हद ये हो गई कि ज़िद में आकर यहाँ तक कह दिया, क़ुरान की आयतों के इनकार की वजह से अमीरुल मोमिनीन काफिर हो गए, मुसलमान बाकी नहीं रहे हज़रत अली, यहाँ तक कह दिया। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने, हज़रत इब्ने अब्बास ने उनकी हर आयत के जवाब में क़ुरान की आयत ही पेश की, क्योंकि लोहे गुल्हा काटता है, इसलिए उन्होंने जितनी आयतें पेश की हर आयत के जवाब में क़ुरान की दूसरी आयत पेश की और कहा कि अगर ये दो आयतें सामने रखी जाएं तो ये नतीजा निकलता है कि नहीं निकलता है। तो वो कहता था अल्लाहुम्मा नाम, यानी खुदा की कसम सही बात है आपने जो कही, बिल्कुल ठीक बात है। हर सवाल का जवाब क़ुरान से देकर पूछा कि मैं सही कह रहा हूँ, तो वो कसम खाता था कि आप सही कह रहे हैं। लेकिन जब कहा कि भाई फिर जब ऐसा है तो वापस लौट के आ जाओ और अमीरुल मोमिनीन के साथ हो जाओ, तो कुछ लोग वापस आ गए और कुछ लोग हठधर्मी करने लगे कि नहीं नहीं हम वापस नहीं आएंगे। और जब हज़रत अली खुतबा देते थे जुमे के दिन मस्जिद नबवी शरीफ में मेंबर पर खड़े होकर, तो ये लोग आते थे, एक जगह भी नहीं बैठते थे,
उधर एक, इधर एक, इधर एक, उधर एक, सब चौ तरफ बैठते थे। थोड़े से थे लेकिन मस्जिद में चौ तरफ बैठते थे। और जब हज़रत अली का खुतबा शुरू होता तो ये सब खड़े हो जाते थे और अपने नेज़े पे कुरान को उठाते थे, उठा कर कहते थे इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह, इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह, सब शोर करना शुरू करते थे। और हज़रत अली को खुतबा देने नहीं देते थे। सैयदना अली करमल्लाहु वजहू ने जब वो लोग ऐसी बात कहते तो उसके जवाब में ये फरमाते थे कलिमत हक्किन उरीद बिहल बातिल, जो कलमे तुम कह रहे हो इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह, जो कलमा कुरान की आयत है उसका एक टुकड़ा है, एक कलीमा, एक जुमला। तो हज़रत अली सिर्फ इतना जवाब देते थे ये जो कलीमा जुमला तुमने कहा है ये तो हक है लेकिन इससे जो तुमने माना लिए हैं वो बातिल है, तुम जो समझ रहे हो वो बातिल है और जो कुरान है वो हक है। ये है मुनकरीन हदीस का फ़लसफ़ा, कुरान की आयतों से अपनी अक़ल के मुताबिक इस्तिदलाल। और अहलु सुन्नत वल जमात का क्या अकीदा है? कुरान की आयतों का अहादीस रसूल और आसार सहाबा से इस्तिदलाल। कुरान की आयत अक़ल से नहीं समझी जाती, कुरान अल्लाह का कलाम है, अगर हम ही समझ सकते तो नबी के आने की कोई ज़रूरत नहीं थी। नबी पहले भेजा गया, कुरान बाद में उतारा गया। नबी को इस लायक बनाया गया कि वो कलाम रब्बानी को समझ सके, सारी अक्लों को इस लायक नहीं बनाया गया। एक बंदे को चुना जाता है, उसे वही इलाही की फहम दी जाती है, फिर उस पर अल्लाह अपनी वही भेजता है और वो अल्लाह की वही को अल्लाह की दी हुई फहम की रोशनी में उम्मत को समझाता है। एक है कुरान और एक है फहम कुरान, एक है हदीस और एक है फहम हदीस। फहम हदीस के बग़ैर हदीस समझी नहीं जा सकती और फहम कुरान के बग़ैर कुरान समझा नहीं जा सकता। कुरान करीम की फहम क्या है? वो जो नबी ने बातें बयान की और वो जो सहाबा ने उसका बैकग्राउंड और पसे मंज़र बयान किया, क्योंकि कुरान उतरता था सहाबे किराम की ज़रूरत पर, सहाबे किराम के तारीफ़ में, सहाबे किराम की इसलाह के लिए, सहाबे किराम की गलती को दुरुस्त करने के लिए, ये उसका बैकग्राउंड होता था। उन्होंने अच्छा किया तो भी कुरान ताईद में आया, उन्होंने कुछ गलत किया तो कुरान ने आके उनकी तरदीद की और सही रास्ता बताया, तो कुरान यूँ आता रहता था। उन्होंने आके सवाल किया तो कुरान जवाब में नाजिल होता था, यस अलूनका अनिर रूह, यस अलूनका अनिल यतामा, यस अलूनका माज़ा युन्फिकून, यस तफ्तूनका अनिल कलाला, यस तफ्तूनका, यस अलूनका अनिल महीस, ऐसे कुरान कहता है लोगों ने आपसे ये सवाल किया है अल्लाह जवाब दे रहा है, लोगों ने आपसे ये सवाल किया है अल्लाह जवाब दे रहा है। तो सहाबा के पूछने पर, सहाबा के करने पर, सहाबा के कहने पर, सहाबा की खूबी पर, सहाबा की गलती पर कुरान उतरता जाता था, कुरान उतरता जाता था। तो सहाबा क्या हैं? सहाबा ही बता सकते हैं फला आयत के नुजूल का बैकग्राउंड क्या है, किस मौके पर किस ज़रूरत से उतारा गया है, और जब उसको टैली करेंगे तो आयत का मतलब समझ में आएगा। और अगर आप उस पस मंज़र को नज़रअंदाज कर देंगे तो आयत का मतलब नहीं समझ में आएगा कि अल्लाह फरमाना क्या चाह रहे हैं, इस समझ में नहीं आएगा। मुनकरीन हदीस का तरीक़ा ये है कि वो कुरान को मानते हैं मगर उस तरह नहीं जिस तरह नबी ईमान लाए, उस तरह नहीं जैसे सहाबा ईमान लाए। अल्लाह ने यहूद व नसारा के बारे में फरमाया फ़इन आमनू बिमिस्ली मा आमनतुम बिही फ़क़द इहतदौ, अगर यहूद व नसारा अहले किताब ऐसा ईमान लाएं जैसे ऐ सहाबा तुम लाए हो तो हिदायत पाएंगे। सहाबा अथॉरिटी हैं,
सहाबे किराम हुज्जत हैं। सहाबे किराम का ये कहना कि कुरान की ये आयत इस सिलसिले में उतरी है, सहाबा का ये कहना कि कुरान की इस आयत का ये मतलब है, ये दलील है, ये सबूत है, इसी से कुरान समझा जाता है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर कुरान उतरा, सहाबा की ज़बान में उतरा, सहाबा ने सुनाया, सहाबे किराम ने ख़ुद नबी से सुनकर बसा औकात नहीं समझा कुरान को, समझ नहीं पाया कुरान को। अल्लाह ताला ने नाजिल फरमाया, والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنستم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون। आयत नाजिल हुई, नबी ने सुना दी, सहाबा सुन लिए, लेकिन वो हमारी तरह सुनने वाले नहीं थे, उन्होंने सुना, तदब्बुर किया, गौर किया, अब उसके बाद परेशान हो गए कि साहब ये आयत तो बस हमारे लिए तबाही और बर्बादी का खबर लेके आई। कौन मुसलमान है जो माल नहीं कमाता, कौन मुसलमान है जो माल कुछ उठा के नहीं रखता। अल्लाह फरमा रहे उठा के रखोगे तो फबशिरहुम बिअज़ाबिन अलीम, अब कौन बच सक, एक भी नहीं बचेगा भाई, सब अज़ाब अलीम में जाएंगे। उनकी रात कटना मुश्किल हो गई, उनको खाना खाना मुश्किल हो गया, वो परेशान हो गए। सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सामने बात लाए, उन्होंने कहा कि मैं महसूस कर रहा हूँ आप लोगों की मुश्किल को, हम ये बात नबी के सामने रखें, कुरान उन पर उतरा है, वो बताएँगे हकीकत क्या है। चुनाचे नबी के पास गए और कहा, या रसूल अल्लाह, ये आयत जो है मुसलमानों पर बड़ी गिराव हो गई है, बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं इस आयत के हुक्म को मुसलमान। तो हुजूर अली सलाम ने फरमाया, भाई आप लोगों ने आयत का मफहूम सही नहीं समझा, इसलिए परेशान हो गए। अगर माल जमा करना ही बुरा होता तो ये जो ज़कात निकाली जाती है वो किस पे निकाली जाती है? इतना माल हो, एक साल तक रहे, खर्चे में ना आए, तब जाके ज़कात निकाली जाती है, तो अब जमा करना कहाँ बुरा हो गया? हज कैसे करते हैं? इतना माल हो कि अपने घर से वहाँ तक जा सके और फिर वापस आ सके और घर के अखराजात उठा सके, टिकट लगा सके, तब होता है ना। इतना माल नहीं जमा होगा तो हज कैसे करेंगे? मीरास क्या चीज़ है? अहकाम, अगर माल छोड़ के, माल जमा करना ही मना है तो क्या छोड़ के मरेगा और क्या तरका होगा, क्या मीरास होगी, क्या बांटी जाएगी? क्यों इतने परेशान हो गए आप लोग? ये अल्लाह आयत में फरमाना चाहते हैं, वो माल जिसको जमा करना जायज़ था पर उसकी ज़कात निकालनी चाहिए थी, अगर ज़कात नहीं निकाली तो ये सज़ा है, और अगर ज़कात निकाल दी तो एक अरब कमा के रखो, एक पूरा शहर ख़रीद के रखो, कोई मना नहीं है अल्लाह की तरफ से। सहाबा खुश हो गए, मुतमईन हो गए, बात समझ में आ गई। एक मिसाल दे रहा हूँ, ज़्यादा मिसालें नहीं दूंगा, बीसियों मिसालें मिल हैं, हम बयान भी कर सकते, भी टाइम उसी में चला जाएगा। खुद सहाबा जिनके लिए कुरान उतरा था अव्वलन और उनके वास्ते से पूरी उम्मत के लिए, वो भी समझने में ठोकर खाते थे, उनसे भी गलती होती थी, तब नबी जब सही मतलब बता देते तब उनको समझ में आता था और वो मुतमईन होते, अच्छा ये है अल्लाह के कहने का मकसद, ये तो बहुत अच्छी बात है भाई, इस पे तो अमल होना चाहिए, इसको तो फौरन कबूल करना चाहिए, फौरन कबूल कर लेते थे, अमल शुरू कर देते थे। मगर कभी नहीं, कई मरतबा सहाबा की ज़िंदगी में बीसियों कुरान की आयतें वो हैं जिनको मफहूम को सहाबा सही नहीं समझ सके, नबी के समझाने के बाद समझ में आया। फिर उसके बाद सहाबा ने ये कुरान ताबेईन को दिया, ताबेईन को भी जगह जगह मुतशाबिहात लगते रहे, जगह जगह टकराव महसूस होता रहा, जगह जगह वो परेशान होते रहे, तो वो सहाबा के पास जाते थे, अरे भाई ये कुरान की आयत समझ में नहीं आई,
ये दो आयतों का कैसे हम जोड़ सकते हैं? तो सहाबा कहते थे, भाई ये कुरान हमारे बारे में नाजिल हुआ है, हम ही बता सकते हैं, हम ही से पूछो, इसका ये मतलब है, इसका ये मतलब है, इसका ये मतलब है। और कभी किस्सा पूरा सुनाते, ऐसा हुआ, ऐसा हुआ, ऐसा हुआ, फिर अल्लाह ने ये आयत नाजिल करके रहनुमाई फरमाई है कि ऐसा नहीं करो, ऐसा करो। तो सहाबा का के आसार इसको कहते हैं, जो सहाबा की बातें हैं उसको आसार कहते हैं, और जो हुजूर अलैहिस्सलाम की बातें हैं उनको अहादीस कहते हैं। तो कुरान समझा नहीं जा सकता बिना अहादीस रसूल और आसार सहाबा के। और ये लोग सुरखाब के पर लगे हुए, ये लोग आ गए, ये लोग कहने लगे कि नहीं, ये आयत का मतलब ये है, जो उनकी अकल में आया है, जो उनकी समझ में आया है, वो उसके माने बनाते जा रहे। और खवारिज ने इसकी बिना डाली और यहाँ से ये सिलसिला शुरू हुआ। हदीस का तो वो लोग इनकार नहीं करते थे, लेकिन हदीस से बात नहीं करते थे, बात कुरान से करते थे। तो अमलन उन्होंने ये जो अहले कुरान कहते हैं ना, जिनको हम मुनकर हदीस कहते हैं, क्योंकि वो अहले कुरान कहलाने के हकदार नहीं। अगर वाकई कुरान पे अमल करते होते तो हकदार थे। तो अहले कुरान तो हम हैं, क्योंकि हम कुरान को सही समझे हैं, हम कुरान पे चलते हैं, इसलिए हम उनको अहले कुरान का नाम देने के लिए तैयार नहीं। हम कहते हैं वो मुनकिर हदीस हैं, जो जुर्म है उससे नाम रखो, जो उनकी पहचान है उससे नाम रखो। नाम कहते ही आदमी के तारुफ को, उसी को नाम कहते हैं जिससे वो पहचाना जाए। अहले कुरान कहने से वो नहीं पहचाने जाएंगे, अहले हक अहले कुरान है, वो किससे पहचाने जाएंगे? वो मुनकिर हदीस कहने से पहचाने जाएंगे। इसलिए जो उनकी पहचान है वही बोलना चाहिए, मुनकिरीन हदीस उनका नाम यही है। पहचान क्या है उनकी? इनकार हदीस। इनकार हदीस अगर वो नहीं करते लफ्जन भी, तो हकीकतन उसके हुज्जत होने के मुनकिर हैं, अमलन मुनकिर हैं। इसलिए वहाँ एक लंबी चौड़ी बहस हुई थी बीदर में, हम गए तो एक मस्जिद में फजर की नमाज के बाद हमारा दरस कुरान रखा गया। तो मैंने सूरतुल असर की मुख्तसर, आवाम बैठे हुए थे, फजर की नमाज हुई और सूरतुल असर की मुख्तसर सी तशरीह कर देंगे इन लोगों के सामने, ये किया। एक साहब बहुत देखने में वजीह और बड़ी दाढ़ी, टोपी भी पहने हुए थे और वज़ाकता से बिल्कुल कोई मौली साहब महसूस हो रहे थे, सफ़ेद दाढ़ी थी, बूढ़े आदमी थे, बहुत गौर और तवज्जो से हमारी बात सुन रहे थे। मुझे बहुत अच्छा लगा कि भाई देखो बुज़ुर्ग आदमी है, पहले के लोग कैसे एहतराम से बात सुनते हैं, कितना इनके अंदर वो होता है। दिल दिल में खुशी भी हो रही थी, लेकिन जब मैंने तशरीह करने में अहादीस सुनाना शुरू की कि फ़लाँ हदीस, मसलन फ़लाँ हदीस में ये बात आई है और फ़लाँ हदीस में, तो हदीसें आने लगी तफसीर में, तो वो ज़रा बेचैन हो रहे थे। उसके बाद उन्होंने पूछ ही लिया कि साहब आप कुरान की तफसीर कर रहे हैं, कुरान ही सुनाइए ना, आप हदीस क्यों सुनाते हैं, ये पूछ लिया उन्होंने। अब वो उनकी दुखती रग पे जाके दाग दे रही थी हदीस, बर्दाश्त नहीं कर सके, पूछा उन्होंने। मैंने कहा क्यों भाई, हदीस क्या है? बयान कुरान। हदीस क्या है? तफसीर कुरान है। कुरान की तफसीर मैं कहाँ से करूँ? जिस पे नाजिल हुआ है वही करेगा और उसी की सुना रहा हूँ मैं आपको। तो कहने लगे नहीं, कुरान ख़ुद काफ़ी है, कुरान से कुरान की तफसीर हो जाती है। मैंने कहा मैं भी जानता हूँ कि कुरान की बाज़ आयतों की कुरान से तफसीर हो जाती है, सब आयतों की नहीं होती, सब आयतों की नहीं होती, हदीसों से होती है, आसार सहाबा से होती है, शान नुज़ूल को जाने बगैर नहीं हो सकती, बिल्कुल गलत बिल्कुल रंग माने निकाल लेगा वो अगर तफसील ना जाने उसकी।
तो कहने लगे कि नहीं, ये तो बिल्कुल गलत बात है, कुरान बहुत काफ़ी है, कुरान से आपको समझाना चाहिए, ये कुरान में आप लोग हदीस खामखा दाखिल करते हैं। तो मैंने उनसे पूछा कि भाई आप ये बोलो कि आप हदीस को मानते हैं या नहीं मानते। तो बोले क्यों नहीं मानते, मानते हैं बराबर, मगर मैं ये बोल रहा हूँ कि कुरान की तफसीर में मत लाओ। तो मैंने कहा वो हदीसों को आप मानते नहीं मानते पहले ये बोलो। तो बोले मानते, मानते हैं तो सुनो, सुनो नबी क्या फरमा रहे हैं इस आयत के बारे में, नबी खुद क्या फरमा रहे हैं वो सुनो। कहने लगे नहीं मानने, मानने का यह मतलब नहीं है। तो मानने का क्या मतलब है वो बता दीजिए आप। थोड़ी सी बात हुई, बहुत लोग मस्जिद में बैठे हुए थे, मैंने कहा कि लोगों आप लोग अच्छी तरह समझ लो कि ये साहब जो सफ़े अव्वल में आपके पीछे नमाज पढ़ते हैं ये मुनकिर हदीस हैं, और मुनकिर हदीस बइजमाए उम्मत मुर्तद है, खारिज इस्लाम है, उसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। तो एक दो नौजवान खड़े हुए बोले कि मौलाना नमाज भी पढ़ाते हैं वो फजर की। तो हमने कहा कि वो जितनी नमाजें पढ़े वो दोहरा भी लो इनके पीछे जो पढ़ी है तुमने नमाजें, मगर वो कुछ बोले नहीं। बाद में थोड़ी सी गुफ्तगू हुई बाहर निकलते हुए उन्होंने की, बहुत सब्र और हिल्म से रहे वो, हुज्जत कुछ भी नहीं की, बाहर निकल के भी बातचीत की उन्होंने, और फिर उन्होंने अपना तआरुफ़ कराया। तब मुझे पता चला कि हमारे दूर के ननियाली रिश्तेदारों में दो उलमा हैं, उनमें से बड़ा भाई तो दारुलूम देवबंद का फारिग, निहायत जय्यिद आलिम, हैदराबाद में दारुलूम सबीलुस्सलाम में पढ़ा भी चुके, अब अमेरिका शिफ्ट हो गए। उनके छोटे भाई हमारे साथ फैजुल उलूम में हिफ्ज़ करते थे, दोनों भी करते थे और छोटे भाई भी पढ़ते थे, वो भी अमेरिका शिफ्ट हो गए। ये उनके वालिद साहब हैं, बच्चे उलमा हैं और बाप जो है गुमराह होकर इर्तदाद में मुबतला है। अगर कोई गलत फहमी में मुबतला है तो तौबा का मौका है, मुरव्वत की जा सकती है, लेकिन जानबूझ के बसीरत के साथ इसी को सही समझता है तो पूरी उम्मत का इजमा है कि मुनकिर हदीस वो खारिज इस्लाम है। तो बातें नहीं करते, बातें कुरान की अव्वलियत की, अहमियत की, फजीलत की करते हैं, लेकिन वो जो कहते हैं ना हुब्बे अली के पर्दे में बुग़्ज़े मुआविया, कुरान की अज़मत के पर्दे में बुग़्ज़े हदीस है इनके दिलों में, ये हदीस का इनकार करते हैं, मुनकिर हैं। ये तबका जब से चला और उसके बाद भी चल रहा है, चल रहा है, हर दौर में है, हर इलाके में है। पहले पहले तो हमें मालूम भी नहीं था, एक साहब को बहुत पढ़े लिखे आदमी थे, उस्मानिया यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर थे, उनसे एक दफ़े कहीं मुलाकात हुई तो उन्होंने कहा कि ये कुरान को इधर उधर से ला के जोड़ के इसको कुरान को ख़राब नहीं कर देना चाहिए, मैं एक तफसीर लिख रहा हूँ अंग्रेज़ी ज़ुबान में, वो तफसीरुल कुरान बिल कुरान है, पूरे कुरान की कुरान से ही तफसीर लिख रहा हूँ मैं, हदीस भी नहीं ले रहा हूँ, कोई चीज़ नहीं, किसी की ज़रूरत नहीं, कोई मुफस्सिर नहीं चाहिए, अल्लाह की किताब खुद समझने को काफ़ी है, उसी से उसको समझ लेना चाहिए, मैं एक ऐसी तफसीर लिख रहा हूँ। तब हमारी समझ में नहीं आया था कि ये क्या बात है, क्योंकि तालिबे इल्म थे हम। बाद में अल्हम्दुलिल्लाह अब भी तालिबे इल्म हैं, लेकिन कुछ ज़माने के हालात और तजुर्बात ने सिखाया, मालूम हुआ कि साहब ये तो फ़िरका है, एक गुमराह फ़िरका है, सदियों से चला आ रहा है और ये बहस मुबाहिसे करते हैं, बड़ी मजबूरी हो जाती है। बाज़ मरतबा एक मुझे मिल गया ऐसा ही एक साहब के घर में, हम मिलने गए थे एक साहब से, उन साहब ने एक बड़े मियाँ से मिला दिया, शेरवानी रानी पहन के बैठे हुए थे, तो कहा कि ज़रा मैं आपका काम करने तक इनसे ज़रा बात करो, ये हमारे पास दोस्त हैं हमारे और ये कुछ कहते हैं, इनसे बात करो। तो हमको उनके साथ भिड़ा के वो अपने काम में लग गए। तो वो साहब से मैंने पूछा भाई क्या आखिर कहते हैं आप, तो कहने लगे कि नहीं मैं ये कहता हूँ कि भाई अल्लाह ने हमारी हिदायत के लिए सिर्फ कुरान उतारा है और किसी की हमको ज़रूरत नहीं। मैंने कहा क्यों हदीसों की ज़रूरत नहीं,
तो बोले हदीसों में इतना इख्तलाफ है कि हदीस को हदीस नबी की बात मानना ही मुश्किल है, कोई समझदार आदमी ऐसी मुतजाद बातें नहीं करता। बल्कि उन्होंने इतना ये अल्फाज कहे कि ये जो हदीसें हैं ये ऐसी बकवास हैं कि इसको नबी की बात कहा ही नहीं जा सकता, नबी की बात ही नहीं कहा जा सकता उसको। कोई माली खुलिया का मरीज ऐसी बातें कर सकता है, उनके नज़दीक हदीस का ये मकाम था। मैंने कहा क्यों? कहा बहुत इख्तलाफ है उसके अंदर। मेरे कहा मिसाल के तौर पे, तो कहने लगे कि देखो बुखारी शरीफ में एक रिवायत है कि हुजूर अलैहिस्सलाम से पूछा गया कि क़यामत कब आएगी, तो फरमाया कि मुझे नहीं मालूम, अल्लाह बेहतर जानते। और दूसरी हदीस बुखारी ही में है कि क़यामत जुमे के दिन 10 मुहर्रम को आएगी। तो अब हम उसको सही माने कि इसको सही माने? एक आदमी डबल डबल बातें कैसे बोल सकता है? नहीं मालूम भी बोल सकता है और तारीख भी बता सकता है। तो मैंने कहा इसका जवाब बाद में दूंगा आपको, पहले ये मैं आपको बताऊंगा कि अगर ये इख्तलाफ है, टकराव है, तआरुज है, तो ऐसा तो कुरान में भी है, फिर कुरान को भी मत मानिए। तो बोले कुरान में ऐसा नहीं हो सकता। मैंने कहा एक मख्तसर जल्दी जो जहन में आई वो बता देता हूँ। कुरान के एक ही रुकू में है وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ एक ही जगह पर अल्लाह ने फरमाया। अब आप बोलो कि जो कुरान को छोड़कर किसी और चीज से फैसला करे काफिर है, फासिक है, जालिम है। जालिम है तो गुनाहगार है और हो सकता है कि मुशरिक है, और अगर फासिक है तो गुनाहगार है, जन्नत में जा सकता है, तौबा कबूल हो जाएगी उसकी, और अगर काफिर है तो काफिर मुर्तद है। अब हम क्या हुक्म लगाएं? आप बोलो क्या हुक्म लगाओगे इसके ऊपर? तो वो थोड़ा सोचे, उसके बाद कहने लगे कि नहीं मैं हमारे मौलाना से पूछ के फिर आपको बोलूँगा। तो मैंने कहा अगर मैं सहाबी से पूछता हूँ तो आपके नज़दीक जायज़ नहीं, आपके कोई तुरुमखा मौलाना से पूछते हैं तो आपके नज़दीक वो सबूत है, वो दलील है, और सहाबी बताएं तो दलील नहीं है, नबी बताएं तो दलील नहीं है। क्या तुम्हारा मौलाना नबी से बढ़ के हो गया है? तो वो खामोश बैठ गए। फिर मैंने उनको कहा कि आपने जो तआरुज बताया है वो आपकी अक़ल की कमी है, आपको हदीस तो पहुंची, फहम नहीं पहुंची। फहम जब पहुंचती जब उस्ताद से पढ़ते, उस्ताद से नहीं पढ़ा इसलिए हदीस पहुंच गई, फहम नहीं पहुंची आपको। फहम तो सीना बसीना आती है, हदीस किताबों में छप के आती है, इसलिए हदीस पहुंच गई, फहम नहीं पहुँच सकी आपको। अब मैं आपको जवाब देता हूँ, वो जो हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया था मुझे नहीं मालूम कि क़यामत कब आएगी, उन पांच चीज़ों में से है जिनको अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता। वो इस सवाल का जवाब था कि किस साल में क़यामत कायम होगी, कितने बरस के बाद, कितने ज़माने के बाद, वो इस सवाल का जवाब था। और वो जो है कि 10 मुहर्रम को जुमे के दिन क़यामत कायम होगी, वो इस सवाल का जवाब है कि जिस दिन क़यामत कायम होगी उस दिन क्या तारीख होगी। तो 10वीं मुहर्रम होगी, जुमे का दिन होगा इत्तेफाक से। कितने 10 मुहर्रम गुजर गए जो जुमे के दिन आए, लेकिन हुजूर ये फरमा रहे हैं कि वो दिन भी ऐसा ही होगा जब क़यामत कायम होगी, तारीख मुहर्रम की 10वीं होगी और दिन जुमे का होगा। और सन कौन सा होगा? सन कौन सा होगा? तो खम्सुन ला यालमुहुन्ना इल्लल्लाह, वो उन पांच बातों में से हैं जिनको अल्लाह के अलावा कोई भी नहीं जानता। तो अगर आप नबी की बात के पस मंज़र को नहीं समझोगे तो टकराऊ बोलोगे। अब तुम तो दो ही बता सकते हो, हम तो पढ़ते पढ़ाते वक्त में सैकड़ों टकराव निकालते हैं और ख़त्म करते हैं।
ताकि तालिब इल्म को इत्मीनान हो जाए कि कोई टकराव नहीं है, इत्मीनान कराते रहते हैं। काश कि आप उलमा से पढ़े होते हदीस तो आपके जहन में जब ये बात बता दी जाती थी कि ये ऐसा मत समझना, ये मतलब है बता दिया जाता था। किसी इसीलिए किसी आलिम को आज तक इश्काल नहीं हुआ अहादीस में, किसी आलिम को नहीं हुआ, तारुज मानता ही नहीं कोई आलिम, इन्हीं यही लोग मानते हैं और ये मान के इस बुनियाद पर नबी की हदीसों को छोड़ देते हैं। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया उतीतुल कुरान व मिस्लहू माहू, मुझे कुरान दिया गया है और इतना और इल्म दिया गया है। वो इल्म कहाँ है? कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है मा काना लिबशरिन अन युकल्लिमहुल्लाहु इल्ला वहयन औ मिन वराइ हिजाबिन औ युरसिल रसूलन फयूहिया बिइज्निही मा यशा। बंदे की कैपेसिटी नहीं है, बशर की ताकत नहीं है कि उससे अल्लाह कलाम करे मगर तीन सूरतें हैं। इल्ला वहयन, वही भेज के कलाम करता है। औमी वराए हिजाबिन, पर्दे के पीछे से बात कर सकता है नबी से। औ युरसिला रसूलन, या फरिश्ते को भेज करके उसके पास फरिश्ते के ज़रिए से पैगाम रसानी करता है। ये तीन तरीक़ों से कुरान कह रहा है कि नबी से अल्लाह कलाम फरमाता है। हमारे नबी से भी अल्लाह ने इन तीन सूरतों से कलाम फरमाया है। हम पूछना चाहते हैं, कुरान सिर्फ तीसरा शक्ल है वही की, औ युरसिल रसूलन फयूही बिइज्निही, ये तीसरी शक्ल है। पहली दूसरी शक्ल से जो नबी को इल्म दिया गया वो कहाँ है? वो तो कुरान में नहीं है। जब कुरान में नहीं है तो अल्लाह का दिया हुआ इल्म है। जब अल्लाह ने दिया है तो हमें मानना है कि नहीं मानना है? नहीं मानने की कोई दलील नहीं। कुरान कहता है मा आता कुमर रसूल फ़खुजू, नबी जो भी तुम तक पहुंचाए हैं सब लेकर उस पर अमल करो। कुरान इसकी इजाज़त नहीं देता कि तुम नबी से तकसीम करो कि आपकी ये बात मानेंगे ये बात नहीं मानेंगे। जो तकसीम करेगा वो दीन पर ईमान ही नहीं लाएगा, मोमिन ही नहीं होगा। कुछ बातों पर ईमान लाया कुछ पे नहीं। अफतुमिनून बिबादिल किताबी व तकफुरून बिबाज, क्या तुम लोग किताब की बास बातों पे ईमान लाते हो, बास का इनकार करते हो? अगर ऐसा करोगे तो दुनिया में जिल्लत में मुबतला किया जाएगा और आखिरत में अजाब अलीम के अंदर मुबतला किया जाएगा। और ये लोग बाज़ आयतों को मान रहे, बाज़ आयतों को नहीं मान रहे। कुरान कह रहा है मसलन मा आताकुमुर रसूल फ़खुज़ू व मा नहाकुम अन्हु फ़ंतहू, इस आयत को नहीं मान रहे। इसलिए कि अगर इस आयत को मानेंगे तो फिर जो भी नबी ने दिया है लेना पड़ेगा और जो भी नबी ने रोका है रुकना पड़ेगा, चाहे वो कुरान में हो चाहे हदीस में हो, मानना पड़ेगा। कुरान कहता है मैं युतिर रसूल फ़कत अता अल्लाह, जिसने रसूल की इताअत की तो उसने अल्लाह ही की इताअत की। अब रसूल की इताअत छोड़ देते हैं तो अल्लाह की इताअत भी छूट गई। कुरान कहता है अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, अल्लाह की इताअत करो रसूल की इताअत करो। अगर आप रसूल की इताअत नहीं करते तो आधी बात मानते हैं आधी बात नहीं मानते हो कुरान मजीद की। कुरान कहता है वमन युशाक़िक़िर रसूल मिन बादि मा तबय्यना लहुल हुदा वयत्तबि गैर सबीलिल मुमिनीन नुवल्लिहि मा तवल्ला ثم نسله جهنم وساءت مصيرا। रसूल को तकलीफ पहुंचाते हैं कैसे? सहाबे किराम का तरीका छोड़कर। ويتبع غير سبيل المؤمنين, المؤمنين के रास्ते के अलावा का इत्तेबा करते हैं, المؤمنين के रास्ते के अलावा दूसरे रास्ते का इत्तेबा करते हैं। ये अलमोमिनीन पर जो अलिफ लाम है ये इस्तिग्राक का है, कामिल मोमिनीन के रास्ते को छोड़कर दूसरा तरीक़ा इख्तियार करते हैं और कामिल मोमिनीन सिर्फ सहाबे किराम हैं, क्योंकि वो नबी की निगरानी में मोमिन बने हैं। नबी ने उनके ईमान की कसम खाकर तौसीक की, अंतुमुल मोमिनून हक्कन व रब्बिल काबा,
رب کعبہ کی قسم تم سچے مسلمان ہو. اللہ نے ان کے بارے میں ارشاد فرمایا ہے اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقوی, اللہ نے ان کے دلوں میں تقوی کا امتحان لیا. تقوی قرآن میں اکثر ایمان کے معنی میں, ایمان کا امتحان لیا. ان کے بارے میں قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی شانہ نے ارشاد فرمایا ہے فعلم ما فی قلوبہم, ان کے دلوں میں جو ایمان کی سچائی اور کمال ہے اللہ نے جان لیا ہے کہ ان کے دلوں میں جو ایمان ہے وہ سچا ایمان ہے, وہ کامل ایمان ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اصحابی کالنجوم بأيهم اقتدیتم اهتدیتم, میرے صحابہ مثل ستاروں کے ہیں, کسی کے بھی پیچھے چلو تو ہدایت ہی پاؤ گے, گمراہی کہیں نہیں, کیونکہ میرے شاگرد ہیں اور میرے تربیت یافتہ ہیں. اگر صحابہ کو ناقص کہا جائے تو نبی کی نبوت میں نقصان ثابت ہوگا. اس لیے نبی کامل ہیں تو ان کی تربیت بھی کامل ہے, اور جو ان کے تربیت یافتہ ہے وہ بھی کاملین. اس لیے المومنین صحابہ ہیں, سبیل المومنین صحابہ کرام کا راستہ ہے, غیر سبیل المومنین صحابہ کے علاوہ دوسروں کا راستہ ہے. جو کوئی غیر صحابہ کے راستے پر چلے گا تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں جدھر پلٹ گیا ہے ادھر ہی پلٹایا جائے گا اور پھر جہنم میں پہنچا دیا جائے گا, ہدایت یاب نہیں ہوگا. یہ منکرین حدیث پلٹ گئے ہیں, اللہ نے پلٹا دیا ہے ان کو. نولیہ ما تولا, ہم پلٹا دیں گے اس کو اس طرف جدھر وہ خود پلٹ گیا ہے, جا ادھر ہی گمراہی میں ادھر ہی بھٹکو, ادھر آنے کی کوئی ضرورت نہیں. پھر نسلیہ جہنم, پھر اس کو جہنم کا ایندھن بنا دے. تو نبی تو نبی, صحابہ کا راستہ بھی چھوڑنے کی قرآن اجازت نہیں دیتا ہے. قرآن میں فرمایا گیا ہے فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدو فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. آپ کے رب کی قسم اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, کوئی بندہ اس وقت تک میرے نزدیک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنے اختلاف کو آپ کی طرف لوٹائے, پھر جو آپ فیصلہ کر دیں اس فیصلے کو قبول کرنے میں دل میں تنگی بھی نہ محسوس کرے. اگر دل میں تنگی بھی محسوس کرے گا میں ایمان والا نہیں مانوں گا اس کو. وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا, 100% سرنڈر ہو جانا پڑے گا نبی کے سامنے, جو نبی کہہ دیں مان لینا پڑے گا, جو فیصلہ کر دیں قبول کرنا پڑے گا, جو فیصلہ کر دیں. آیت ایک ایسے ہی موقع پہ نازل ہوئی جب نبی کے فیصلے کو ایک منافق نے قبول نہیں کرنا چاہا. یہ آیتیں ہیں, اس کے علاوہ سینکڑوں آیتیں ہیں جو یہ بتاتی ہیں کہ نبی آپ کو جو حکم دے دیں وہ چاہے قرآن میں ہو چاہے نہ ہو, نبی کا بولنا ثابت ہو جائے, نبی کا کرنا ثابت ہو جائے, نبی کا کسی کو کرتا ہوا دیکھ کر منع نہ کرنا ثابت ہو جائے, بس یہ تین چیزوں سے جو چیز سند متصل کے ساتھ پہنچ جائے وہ حجت شرعیہ ہے, ماننا پڑے گا مومن کو. اگر مومن کہے گا کہ نہیں صاحب احادیث کی ہمیں ضرورت نہیں ہے, تو پھر وہ قرآن پر بھی ایمان رکھنے والا نہیں ہے, قرآن پر بھی ایمان رکھنے والا نہیں. عام لوگوں کو سمجھانے کے لیے میں اکثر سناتا ہوں کہ ہمارے ایک بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں ہندوستان میں, ہندوستان کے مفتی اعظم تھے حضرت مفتی محمود حسن صاحب گنگوہی رحمت اللہ علیہ. خود فرمایا کہ ایک دفعہ میں انگلینڈ گیا تو وہاں کچھ مسلمانوں کا اسلامک سینٹر میں پروگرام تھا, وہاں سے حضرت خواہش کی گئی کہ آپ بڑے مفتی ہیں عالم ہیں, ہمارے پروگرام میں تھوڑی دیر تشریف لائیں, اگر مسلمانوں کو کچھ پوچھنا ہے تو آپ سے پوچھ لیں گے. تو خیر
बाज़ लोगों के कहने पर हज़रत तशरीफ़ ले गए, मेहमान थे वहाँ हज़रत, तो गए। अब गए तो वहाँ पर देखा कि सब औरतें मर्द सब बैठे हुए हैं, जो है उन लोगों के ऐसा ही मजमा था, मखलूत इज्तिमा। ज़ाहिर है कि औरतों से पर्दा फ़र्ज़ है। हज़रत ने फरमाया मैं अपना रुमाल डाल के थोड़ा सा क्रास हो के बैठ गया मर्दों की तरफ ताकि नज़र न पड़े औरतों पर। उन लोगों का अपना प्रोग्राम ख़त्म हुआ तो ऐलान हुआ कि हमारे पास स्टेज पे बहुत बड़े मुफ्ती हिंदुस्तान के हैं, अगर किसी को कुछ पूछना है तो पूछ लो। तो हज़रत फरमाते ऐलान के साथ ही एक नौजवान खड़े हो गए सूटेड बूटेड, और खड़े होकर कहने लगे कि मौलाना साहब आपसे हम ये पूछना चाहते हैं, जब हिदायत के लिए क़ुरान नाजिल हो चुका है तो नबी की क्या ज़रूरत है, हम ये पूछना चाहते। तो हज़रत बहुत हाजिर जवाब थे। हज़रत ने फौरन फरमाया मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि जब हिदायत देने के लिए अल्लाह ताला ख़ुद मौजूद है तो नबी को भेजने की क्या ज़रूरत है। तो अब बगले झांकने लगे, समझे कि कोई ऐसे अपने जैसे आदमी से बात कर रहे होंगे। वो तो बड़ा मुफ्ती आज़म था, दारुल्उलूम देवबंद का हदीस पढ़ाने वाला उस्ताद था, ज़िंदगी पूरी उसमें गुजर गई थी मुनाज़रे करते करते। अब जब हज़रत ने ये सवाल किया तो सटपट आ गए, नबी की ज़रूरत का इनकार तो नहीं कर सकते थे, खामोश अगर करते तो वहीं जूते खाते थे, इसलिए वो तो कुछ बोल नहीं सके। ये बोलने लगे कि अच्छा वो छोड़िए, हमें ये बताइए कि ये फ़िक्हा किस बला का नाम है। तो हज़रत ने फरमाया कि फ़िक्हा समझ को, दीन की समझ को फ़िक्हा कहते हैं। फ़िक्हा को बला वही कह सकता है जो समझ का दुश्मन है। तो अब उसके बाद जो बैठे तो फिर उठने का नाम नहीं लिया उन्होंने, और उसी पे बात भी ख़त्म हो गई। अब किसी दूसरे शख्स ने खड़े होने की हिम्मत ही नहीं, किसी ने कुछ नहीं पूछा। ये हैं आजकल के नाम नहाद इस्लामिक स्कॉलर्स, जो लोगों को अपनी हमादानी के दावे करके गुमराह कर रहे हैं लोगों को। उलमा के सामने दो मिनट नहीं टिक सकते, एक सवाल का जवाब ढंग से नहीं दे सकते उलमा के सामने। इसलिए ये मुनकिरीन हदीस भी कभी उलमा से नहीं उलझते, बल्कि अपने लोगों को भी कहते उलमा से मत मिलो, ये उलमाए सू हैं, इनकी हुजूर ने मदम्मत बयान की है। हमको उलमाए सू बनाने के लिए हदीस ले रहे हैं, आयत में कहाँ है, हदीस ले रहे हैं और ख़ुद को हिदायत पे आने के वास्ते हदीस का इनकार कर रहे हैं। ये नहीं, हदीस नहीं मानने को तैयार है। तो इन लोगों को बात करना भी हमारे लिए दुरुस्त नहीं है, जायज़ नहीं। हज़रत अलैहिस्सलाम ने इस तबके के पैदा होने की ख़बर दे दी थी अपने ही दौर में, जो मुस्लिम शरीफ की सही हदीस में मौजूद है। हुजूर अलैहिस्सलाम ने इसके बाद ये भी फरमा दिया था मैं उनसे बरी हूँ, वो मुझसे बरी हैं, न तुम उनसे रिश्ता नाता करना न उनके साथ खाना पीना। ये फ़ैसला नबी कर चुके हैं उनके बारे में, जो ये कहते हैं हसबुना किताबुल्लाह, हमको अल्लाह की किताब काफ़ी है, हमें किसी और की बात नहीं चाहिए, हत्ता के नबी की बात भी नहीं चाहिए, ये कहते हैं। अब ये जो इनकार हदीस का फितना पहले बग़ैर किसी प्लानिंग के शुरू हुआ था, रफ्ता रफ्ता वो एक नज़रिया बन गया, एक आइडियालॉजी बन गया, एक सोच बन गई वो रफ्ता रफ्ता। फिर इस नज़रिए पर बड़े बड़े पढ़े लिखे लोग जाके गिरे, और सबसे पहले मिस्र वग़ैरह आज़ाद मुल्कों के अंदर इसका सिलसिला शुरू हुआ। डॉक्टर ताहा हुसैन ने इस नज़रिए को बहुत तकवीत दी अपने ख़यालात के ज़रिए से, फिर वो आगे बढ़ा। हिंदुस्तान में भी तालीम याफ्ता तबके में ये नज़रिया दाखिल हुआ, हिंदुस्तान में भी सर सैयद अहमद ख़ान बहुत बड़े स्कॉलर हैं। हज़रत मौलाना कासिम नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह के साथ पढ़े हुए हैं, हम क्लास हैं। उन्होंने असरी तालीम का मैदान इख्तियार किया, उन्होंने दीनी तालीम का मैदान इख्तियार किया। दोनों हज़रत मौलाना ममलूकुल अली रहिमहुल्लाह के तलामिज़ा हैं, दिल्ली कॉलेज में पढ़े हुए हैं दोनों।
तो डॉक्टर सर सैयद अहमद साहब तो मुसलमानों के बड़े महसिन हैं, उन्होंने मुसलमानों के साथ बड़ी हमदर्दी का मुजाहरा किया, सबूत दिया, बड़े आली ज़र्फ आदमी थे, बहुत काबिल थे, लेकिन नज़रियात में रफ्ता रफ्ता अपने एक दोस्त मौली चिराग अली की वजह से झुकने लगे थे इनकार हदीस की तरफ। वो भी रफ्ता रफ्ता इन बातों को सही समझने लगे थे। दोस्त दोस्त तो दोस्त नुकसान पहुंचाता है। दोस्त फलयंजुर अहदुकुम इला मन युखालिल, हर आदमी दोस्त बनाने से पहले किसको दोस्त बना रहा है, पहले परख लो, चख लो, देख लो, कहीं मेरा दीन तो ख़राब नहीं करेगा ये दोस्त, इसको देख के दोस्त बनाओ। मौली चिराग अली काबिल आदमी थे, उनका दोस्त थे बहुत करीबी। ये आदमी इनकार हदीस के फितने में मुबतला था और उनके दौर में एक डिप्टी नज़ीर अहमद थे, ये भी इनकार हदीस के फितने में मुबतला थे। इन्होंने जो कुरान की तफसीर लिखी है तफसीरुल कुरान बिल कुरान के उन्वान से, उनकी डिप्टी नज़ीर अहमद की तफसीर में हदीसों को और आसारे सहाबा को छोड़कर कुरान समझने की अगर मैं आपको मिसालें दूं तो आप हंस हंस के लोटपोट हो जाएंगे। इतना कुरान का मजाक बना के रख दिया उसने, अपनी अकल से तफसीर कर करके कुरान का मजाक बना के रख दिया है सर। एक मिसाल मैं आपको देता हूँ, उसने कहा है सिरातल लदीना अनअमत अलैहिम, कुरान में कहा गया है कि उन लोगों के रास्ते पर चला जिन पर तेरा इनाम हुआ है। यही लोग कहते हैं कि कुरान की तफसीर कुरान से लेना चाहिए, तो हम लोगों ने कुरान में तलाश किया तो वहाँ सूरह तौबा में मिल गया उलाइकल लदीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबियीन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदाई वस्सालिहीन वहसन उलाइका रफीका। तमाम अहले सुन्नत कहते हैं मुनअम अलैहिम से मुराद अंबिया सिद्दीकीन शुहदा सालिहीन हैं, अल्लाह के मकबूल बंदे यही चार कैटेगरी में होते हैं। उन लोगों पर अल्लाह का ख़ास इनाम है, यानी रूहानी और उखरवी इनाम है, नजात का इनाम है, मगफिरत का इनाम है। उनके रास्ते पर चलने की दुआ मांगना सूरह फातिहा में सिखाया गया। डिप्टी नज़ीर अहमद साहब ने तर्जमा किया, उन लोगों के रास्ते पर जिन पर तूने इनाम किया है, यानी यूरोप और स्विट्ज़रलैंड में रहने वाले लोग जिनको अल्लाह ताला ने बहुत मालो दौलत दी है, सरसब्ज़ शादाब बागात दिए हैं, इंतहाई कीमती मगज़ियात सब उन्हीं के इलाकों में पैदा किए हैं, कुशादा सड़कें हैं, खूबसूरत दरख्त हैं, सब्ज़ शादाब पहाड़ हैं और इंतहाई हसीन व जमील चश्मे हैं, सागर और ये हैं और वो हैं, ये सारी मादी और दुनियावी नेमतों को नोट करके कहा हमको भी कश्मीर में रहने वालों और स्विट्ज़रलैंड में रहने वालों जैसा बना दीजिए। आप देख रहे हैं अपनी अकल की तफसीर कैसी होती है, ये अकल की तफसीर। एक जगह कुरान मजीद में अल्लाह ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को एक मौजज़े का ज़िक्र करते हुए फरमाया कि जब वादी तीह में 40 बरस तक हैरान कर दिए गए थे अल्लाह की तरफ से और 40 साल तक नबी अपनी उम्मत के साथ एक ऐसे मैदान में थे जहाँ हैरानी के अलावा कुछ भी नहीं था, वो वतन में आ ही नहीं सके 40 बरस तक, यतीहून फिल अर्ض 40 सना। उस ज़माने में एक मर्तबा उन उम्मत ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि हज़रत ठंडा पानी नहीं मिल रहा है, मीठा पानी नहीं मिल रहा है, हम बहुत परेशान हैं इस सहरा में, पानी का कुछ बंदोबस्त कर दीजिए। उन्होंने दुआ मांगी, अल्लाह ताला ने फरमाया फ़ज़रिब बिअसाकल हजर फन फजरत मिन हुस्नता अशरता आईना। दो जगह कुरान में अल्लाह ने वाक़े को बयान फरमाया, अपनी लाठी पत्थर पे मारिए, इससे 12 चश्मे निकल पड़ेंगे। चूँकि हज़रत मूसा की जो कौम थी वो हज़रत याकूब के 12 बेटों की औलाद थी, इनके आपस में चपकलिश रहती थी, हर जगह लड़ पड़ते थे, इसलिए अल्लाह ने 12 चश्मे निकलवाए कि सब लोग अलग अलग से पानी लो भाई, लड़ाई झगड़ा ना होने पाए, इसलिए अल्लाह ने 12 चश्मे निकाले।
लाठी मारिए, फ़ज़रिब बिअसाकल हजर, फनफजरत मिन हुस्नता अशरता आईना। अब डिप्टी नज़ीर अहमद तर्जमा करते करते यहाँ पहुँचे तो इनको समझ में आया कि लाठी पत्थर से ज़्यादा मज़बूत नहीं होती। लाठी लकड़ी की होती है, पत्थर पे मारो तो लाठी टूटती है, पत्थर नहीं टूटता। और अगर पत्थर टूटे तो भी इसमें से चश्मे कैसे निकलेंगे अलग अलग पानी के, वो तो ऊपर रखा हुआ है, उसमें से चश्मे कैसे निकलेंगे। लिहाजा हमारी अक़ल में बात नहीं आती, और जो बात अक़ल में नहीं आती वो कुरान में नहीं हो सकती। लिहाजा देखना है कि अल्लाह ने क्या कहा। तो अब अक़ल की कसौटी पर कुरान की आयत लाई और डिक्शनरी निकाल कर देखा ज़रबा यज़रिबू के कितने माने आते हैं। तो ज़रबा यज़रिबू जब किसी हरफ़ बा के सिले के साथ हो तो चलने चढ़ने के माना में भी आता है। अब मौसूफ़ तर्जमा कर रहे हैं, फ़ज़रिब बिअसाकल हजर, अपनी लाठी की मदद से पहाड़ पे चढ़ जाइए। फन फजरत मिन हुस्नता अशरत आईना, पहाड़ पर फितरी तौर पर, पहाड़ पर नेचुरली 12 चश्मे बह रहे हैं, वहाँ से पानी ले लीजिए जाकर। ये सारी मुसीबत इसलिए आई कि अहादीस को नहीं मानना चाहते थे, अपनी अक़ल से उसको समझना चाहते थे। सहाबा से लेके अब तक कुरान जिस पर नाजिल हुआ उस नबी से लेके आज तक के आलिम तक सबको ये समझ में आया कि ये मूसा का फ़ेल नहीं, अल्लाह का फ़ेल है, और अल्लाह जो चाहे कर सकता है, अला कुल्ली शैइन क़दीर। वहाँ तो पहाड़ में से निकाल के बताया। और मैं कल सुबह बुखारी शरीफ पढ़ा रहा था, हुज़ूर अलैहिस्सलाम के सहाबा एक गज़वे में तशरीफ़ ले गए, असर की नमाज का ताखीर हो गई, बहुत कम टाइम बाकी रह गया, पानी ढूंढ ढूंढ के थक गए, कहीं भी पानी नहीं मिला। तो हुजूर अलैहिस्सलाम को इत्तला दी गई तो आपने फरमाया थोड़ा बहुत तो है, जो भी है एक बर्तन में लेके आओ। तो एक लगन में सब लोग अपने मशकीज़ों के एक चुल्लू दो चुल्लू जो भी पानी था वो एक आदमी के वज़ू के बकदर पानी निकला, वो लगन में डाल के आपके पास लाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना दस्त मुबारक इसमें रखा और फरमाया आके जल्दी जल्दी वज़ू बनाओ इस लगन में से। एक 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 करके लोग उसमें से वज़ू बनाते रहे और पानी निकलता ही रहा निकलता ही रहा। रावी कहते हैं आपकी उंगलियों के नीचे से जैसे कुएं के झरने हों ऐसे पानी उबल रहा था, ऐसे निकल रहा था। और नीचे कुछ नहीं, ऊपर कुछ नहीं, एक बर्तन है, बर्तन में थोड़ा पानी है, उसमें नबी का हाथ है। सोर्सेस कुछ भी नहीं है, नेचर सोर्सेस भी कुछ नहीं है, जो भी है वो आपके हाथ में से निकल रहा है। जिस्म में इतना पानी हो कि 350 आदमी वज़ू बना लें, अपने मशकीज़े भर लें, अपने बर्तन भर लें, क्या पॉसिबल है। लेकिन ये नबी का फ़ेल नहीं था, ये अल्लाह का फ़ेल था, और अल्लाह तो अला कुल्ली शैइन क़दीर है, जो चाहे कर सकता है। अपने नबी की इज़्ज़त बढ़ाने के लिए अपने नबी के उंगलियों में से पानी निकाला अल्लाह ताला ने, और सब लोग सैराब हो गए। ये कौन सी बड़ी बात है, नबियों के मोजज़े पर ईमान नहीं है मुनकरीन हदीस का। इसलिए ईमान नहीं है कि वो जो चीज़ अक़ल में नहीं आती उसे नहीं मानते, जो चीज़ अक़ल में नहीं आती उसे नहीं मानते। इसी वजह से मोजज़ात के भी मुनकर हैं। अब मोजज़ात के बारे में ये बात जहन में रहना चाहिए, बहैसियत मजमूई नबी से मोजज़े का सुदूर होता है, इस पर ईमान लाना फ़र्ज़ है, इसका इनकार कुफ्र है। अलबत्ता मोजज़ात की जुज़ियात के मानने ना मानने में कुफ्र का मसला नहीं है, गुमराही हो सकती है लेकिन कुफ्र नहीं हो सकता। लेकिन मोजज़ात नबी के सादिर होते हैं इस पर ईमान लाना, मजमूई तौर पर नबी के मोजज़ात पर, ये ईमान में मोमिन भी ही में दाखिल है, इस पर ईमान लाना फ़र्ज़ है, हर मोमिन को ईमान लाना ज़रूरी है इसके ऊपर। लेकिन इन लोगों बदनसीबों को तो ईमान नहीं मोजज़ात के ऊपर। हुज़ूर अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने 3000 से ज़ायद मोजज़ात अता फ़रमाए और ईमान ही नहीं है। बल्कि क़ुरान मजीद में जो मोजज़ा आ गया है जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا
وَيَقُولُ سِحْرٌ مُسْتَمِرْ, کوئی بھی نشانی بتاتے ہیں ہم ان کو, یہاں تک کہ ان کے مانگی ہوئی نشانی بھی بتاتے ہیں تو بھی کہتے ہیں کہ یہ تو جادوگری ہے, نہیں مانتے مشرکین. انہوں نے کہا تھا کہ آپ چاند کے دو ٹکڑے کر کے بتائیے, اللہ نے اپنی قدرت سے کر کے دکھا دیا, تو بھی کہنے لگے ہذا سحر مستمر, یہ تو بہت مضبوط جادوگر معلوم ہوتا ہے, یہ جادو ہے. این ارو آیت یعرضو, جو نشانی دکھاؤ اعراض کرتے ہیں, منہ پھیر لیتے ہیں. تو جو مشرکین مکہ کہتے ہیں یہ لوگ بھی وہی کہتے ہیں, ان کو یہ معجزہ جو قرآن میں ہے یہ بھی تسلیم نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ نیچرلی چاند دو ٹکڑے ہو ہی نہیں سکتا, کوئی سائنٹسٹ نہیں مانتا. جب کوئی سائنٹسٹ نہیں مانتا تو ہم کیسے کہیں کہ دو ٹکڑے ہوا, وہ ہم نہیں مانتے, ہم اس کی تاویل کریں گے, ہم اس کے کوئی دوسرے معنی نکالیں گے, لیکن اس معجزے کو تو نہیں مانیں گے. تو یہ ضد پیدا ہو جاتی ہے. اب منکرین حدیث کا اصل مسئلہ کیا ہے؟ تو منکرین حدیث کا اصل مسئلہ قرآن کے علاوہ کسی بات کو نہ ماننا, اور خود قرآن کی بھی تمام آیتوں کو نہ ماننا, اور قرآن کریم کے سمجھنے کے لیے حدیث رسول اور آثار صحابہ کو حجت نہ سمجھنا. اس میں سے ہر ایک بات ان کے کفر کے لیے کافی ہے, ایک بھی کافی ہے, لیکن یہ سب ان میں پائی جاتی ہے. اب جب یہ باقاعدہ نظریہ ہندوستان میں بنا تب پھر بعض علی گڑھ کالج کے پڑھے ہوئے نہایت قابل ذی صلاحیت لوگ, ان لوگوں کی وجہ سے جو اس زمانے میں طرح طرح کے وساوس پیدا کر رہے تھے احادیث شریفہ کے سلسلے میں اور انکار کی طرف لا رہے تھے, ان سے متاثر ہو کر یہ ایک تحریک ہی بنا دی. ایک بڑے اسکالر گزرے ہیں ہندوستان میں, اسلم جے راج پوری, انہوں نے بھی اس کو باقاعدہ ایک شکل دے دی تحریک کی, ایک نظریے کی ایک آئیڈیالوجی بنا کر اس پر کتابیں لکھی, اس کے اوپر باقاعدہ گفتگو شروع کی, اور اس کو ایک دین, ایک مذہب, ایک فرقہ بنایا. پھر ان سے متاثر ہو کر کے وہ غلام احمد پرویز جو طلوع اسلام کی تحریک شروع کیا تھا, پھر تقسیم کے بعد پاکستان میں چلا گیا, یہ غلام احمد پرویز غلام احمد قادیانی سے کچھ کم نہیں ہے. غلام احمد پرویز نے ایک تحریک شروع کی, اس کا نام طلوع اسلام ہے. یعنی اب ان لوگوں کے نظریے کے پیش کرنے کے بعد اس نئی اور بدعی اور باطل آئیڈیالوجی کو وجود میں لانے کے بعد ان کے نزدیک اسلام پھر سے طلوع ہوا ہے. اب ان کا کہنا یہ ہے کہ یا تو اسلام کو نبی نے سمجھا تھا یا ہم لوگوں نے سمجھا ہے, بیچ میں کسی نے بھی اسلام کو نہیں سمجھا ہے. یہی تحریک کے ماننے والے, یعنی حدیث کا انکار کرنے والے, بلکہ قرآن کا بھی انکار کرنے والے, یہی لوگ کہتے ہیں اب ہم نے اسلام اب طلوع ہوا ہے, غلام احمد پرویز کے نظریے سے, اس کی آئیڈیالوجی سے اب نیا اسلام شروع ہو رہا ہے. یہاں سے پھر اس نے ایک ماہنامہ نکالنا شروع کیا, اس ماہنامے میں باقاعدہ اس کی دعوت دی گئی. وہ اردو زبان کا مجلہ تھا اور اس کے اندر نہایت ہی چونکہ قابل لوگ لکھتے تھے, اور اس زمانے میں اردو زبان ہی مسلمان تعلیم یافتہ طبقے کی زبان تھی, وہ لوگ اس میں بڑے اچھے انداز میں لکھتے تھے, سمجھ کو اپیل کرنے والے انداز میں لکھتے تھے, تو ان کی باتوں سے, نظریات سے جدید تعلیم یافتہ مسلمانوں کا ایک بڑا طبقہ متاثر ہو گیا جو علماء سے دور تھا اور انہی لوگوں کی تحریریں پڑھا کرتا تھا, تو وہ متاثر ہوتا چلا گیا. اس سے یہ ایک تحریک بن گئی ہندوستان میں بھی اور پاکستان میں بھی, ایک زبردست تحریک. اور اس تحریک میں متمول لوگ, دولت مند لوگ, جن کا علم دین کا بہت کم تھا,
जो बुनियादी तौर पर अकायद इस्लाम से वाकिफ़ नहीं थे, बस ऐसे ही मुसलमान घरानों से रिवायती ताल्लुक़ रखते थे और रिवायती किस्म के मुसलमान थे मगर तालीम याफ्ता थे, नहायत काबिल लोग। ये एक बड़ी तादाद इसमें घुसी और मुर्तद होती चली गई और नज़रियात व ख़यालात बदलते चले गए। हमारे यहाँ निज़ाम स्टेट में नवाब मीर उस्मान अली ख़ान के दौर में भी ये फितना, चूँकि हैदराबाद इल्म का शहर था और उस्मानिया यूनिवर्सिटी कायम थी, हर नज़रिए की किताबें आती थीं, दुनिया भर से यहाँ पर लिटरेचर फराहम किया जाता था, निज़ाम साहब की इल्म परवरी के नाम से आसफिया लाइब्रेरी के अंदर, जो अब स्टेट लाइब्रेरी बनकर मजहबी शिनाख्त खो चुकी है, इतना लिटरेचर आया था कि शायद ही हिंदुस्तान में किसी लाइब्रेरी में इतना लिटरेचर हो, पटना की खुदाबख्श लाइब्रेरी वगैरह एक दो छोड़ के इतना लिटरेचर यहाँ पर उन्होंने जमा किया था। हर नज़रिया लाया जाता था, हर आइडियालॉजी लाई जाती थी, ईसाइयों की, अंग्रेज़ों की, मुल्हिदों की, बेदीनों की, अगर उसका ताल्लुक इल्म से है तो यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी में ज़रूर वो किताब होती थी। फिर जो किताब जिस मुल्क से भी लाई जाती, जिस स्कॉलर की भी किताब हैदराबाद में दरामद की जाती थी, तो हैदराबाद का दारुत तर्जमा उसका उर्दू में तर्जमा कर देता था। फिर यूनिवर्सिटी के फजला और पढ़े लिखे लोग, प्रोफेसर्स, लेक्चरर्स और फिर तलबा उन किताबों का मुतालआ करते थे। उस मुतालए से इस किस्म की गुमराहियाँ भी बढ़ रही थीं और मालूमात भी बढ़ रही थीं, अच्छी भी बुरी भी बढ़ती चली जा रही थी, बढ़ती चली, लोग इसमें मुब्तला होते जा रहे थे। तो यूनिवर्सिटी के फारिगीन का एक अच्छा खासा तबका वो इस नज़रिए से मुतासिर होना शुरू हो गया। चुनाचे हैदराबाद में एक सिलसिला शुरू हुआ अलहक के नाम से। ये अलहक के नाम से जो सिलसिला शुरू हुआ, दरअसल इसी नज़रिए के लोगों का सिलसिला था। सफ़तुर रहमान साबिर उसके मुदीर थे पहले, जो अलहक पर्चा भी निकलता था माहनामा। ये असलन एक जमात थी, इन्हीं ख्यालात के हामिलीन की जमात थी, इनका एक पर्चा भी निकलता था। और मुग़लपुरा हैदराबाद में एक मोहल्ला है बहुत पुराना कदीम, यहाँ से एक 15 रोज़ा अखबार निकलता था, उसका नाम हक़ व बातिल था। उस अखबार के ज़रिए और इस अलहक माहनामे के ज़रिए इन लोगों ने अपने नज़रिए को पढ़े लिखे लोगों में चलाया। उस वक़्त तक भी इंग्लिश मीडियम का इतना गलबा नहीं था, पढ़े लिखे लोग उर्दू अच्छी तरह जानते थे, वो बहुत काबिल होते थे। ये पढ़ पढ़ के बहुत से लोगों को ये बात जहन में आने लगी, बादियों नज़र में, खालियों जहनी में, कि हाँ भाई कुरान से बढ़ के क्या चीज़ हो सकती है, असल तो कुरान ही उतारा है ना अल्लाह ने, तो कुरान रहते हुए इधर उधर क्यों देखा जाए, कुरान ही से ज़्यादा इस्तिफादा करो, कुरान ही पढ़ो, कुरान ही को समझो। फिर समझो कैसे, तो जब हमको नबी की ज़रूरत नहीं है तो मुफस्सिर की क्या ज़रूरत है, लिहाजा कोई तफसीरें नहीं पढ़ो। हालांकि उनके उलमा सब तफसीरें पढ़ के वहीं से जो कुछ लेना होता है लेते। मैं रास्ते में आते वक्त हमारे मुफ्ती साहब साथ में थे, उनको बताया था कि जितने मुनकरीन हदीस हैं, हदीस पर इश्कालात इनके दिमाग इतने तेज़ नहीं है कि वो उनके जहन में आए, बल्कि इन्होंने मुताला किया है शुर्राह हदीस की किताबों का, और वो लोग एक एक हदीस को समझाने के लिए खुद ही कहते हैं यहाँ ये इश्काल होता है और फिर जवाब देते हैं। इन लोगों ने शरारत और साजिश के तौर पर जवाब उसी में छोड़ दिया, इश्कालात निकाल के लोगों में फैला दिए, सिर्फ इश्कालात निकाल के फैला दिए। यही सबाई फितने ने किया था मदीने मुनव्वरा में, और यही इस फ़िरक़े ने भी किया कि इश्कालात पैदा करो, इश्कालात पैदा करो हदीस में। इतने इश्कालात पैदा कर दिए हदीस में कि एक तबका जो उनकी से करीब था वो समझा कि वाकई हदीसों में इतने इश्कालात हैं कि ये बातें कोई सही दिमाग आदमी नहीं बोल सकता, इसलिए ये
मानना चाहिए यकीनन कि ज़खीरे हदीस ये नबी की बातें नहीं हैं, ये गड़ी हुई बातें हैं, बात की बातें हैं। इतना उनके दिमाग में घुला के पिला दिया। फिर बदकिस्मती जब आती है तो ज़रूरी नहीं है कि झोपड़पट्टी में रहने वालों पर ही आती है। अल्लाह अगर दस्त हिफाजत उठा ले तो बड़े बड़े उलमा व मशायख भी भटक सकते हैं, जो रहनुमा थे वो रहजन बन जा सकते हैं। अल्लाह पनाह में रखे, अल्लाह हर एक की हिफाजत फरमाए। आगे चलकर ये जदीद तालीम याफ्ता तबके की तहरीक से कुछ उलमा मुतासिर हुए। अब तो और बड़ी मुसीबत हो गई। एक अल्लामा तमन्ना इमादी के नाम से फुलवारी शरीफ पटना में हुआ करते थे, बड़े अल्लामा थे, दीन के आलिम थे। अल्लामा तमन्ना इमादी के नाम से मुअर्रिख थे और मुहद्दिस मुफस्सिर, बहुत बड़ी शान थी इल्मी उनकी। इस शख्स पर से भी अल्लाह ने दस्त हिफाजत हटा लिया तो ये शख्स भी मुनकिर हदीस हुआ। तो अब ये आलिमाना अंदाज में तहरीक आगे बढ़ना शुरू हुई। पहले तो अचानक वैसे ही शुरू हो गई थी, खाली उस जहन बगैर किसी प्लान के। फिर इसे कुछ लोगों ने प्लान किया, फिर ये आइडियालॉजी बनी, फिर जदीद तालीम याफ्ता तबका इससे मुतासिर हो गया और उसने इसकी तबलीग तहरीक शुरू की। फिर ये उलमा में आया तो इसे आलिमाना शान हासिल हो गई। अब क्या हुआ, एक अल्लामा तमन्ना इमादी पटना से और हिंदुस्तान के मशहूर मरदुम खेस कस्बा कांदला, जहाँ से बड़े बड़े उलमा मुहद्दिसीन मशायख सूफिया और बड़े बड़े अल्लाह वाले 300 साल से पैदा हो रहे हैं, वहाँ से एक बड़े इल्मी खानवादे के शेखुल हदीस हज़रत मौलाना ज़करिया साहब रहमतुल्लाह अलैह के रिश्तेदार, और कांदला का तो जितने भी वहाँ बस्ती है सब रिश्तेदार ही हैं एक दूसरे के, पूरा कांदला ही एक दूसरे का रिश्तेदार है, एक ही ख़ानदान की शाखें हैं वो सब। तो आप कह दीजिए कि ये साहब शेखुल हदीस के भी रिश्तेदार, मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह के भी रिश्तेदार, मुफ्ती इलाही बख्श रहमतुल्लाह अलैह की आल में, उनकी औलाद में, और सब कुछ अल्लाह ने दस्त हिफाजत उठा लिया। आला दर्जे का मुहद्दिस था ये शख्स, ये शख्स मुनकिर हदीस हो गया। अब इस शख्स ने भी काम शुरू किया तो अल्लामा हबीबुर रहमान कांदलवी इसका नाम है। अल्लामा हबीबुर रहमान कांदलवी जब से गुमराह हो गए तब से उन्होंने जो किताबें लिखी हैं, इन किताबों में दीन पर चलने वाले, दीन की अच्छी सूझबूझ रखने वालों को भी अहलुस सुन्नत वल जमात से निकाल कर इस मुर्तद फ़िरक़े के अंदर पहुंचा दिया, क्योंकि इन्होंने आलिमाना अंदाज में लिखी थी, जो वही बातें जो उन्होंने जाहिलाना अंदाज में लिखी थी, सिर्फ अक्ल की बुनियाद पर, नेचर की बुनियाद पर, सिर्फ साइंस की बुनियाद पर नहीं मानते थे। उन्हीं बातों को इन लोगों ने इल्म कुरान हदीस के हवालों से कलअदम किया, उन्हीं बातों को लिखा। चुनाचे अल्लामा हबीबुर रहमान उस्मानी की किताब है एक, मजहबी दास्तानें और उनकी हकीकत, 5 जिल्दों में है। मजहबी दास्तानें और उनकी हकीकत, मजहबी दास्तानों के उनवान से उन्होंने कोई बिदअत, कोई रस्म और रिवाज का जिक्र नहीं किया है उसमें, कोई बदअकीदगी, शियों के अकीदे, गुमराहों के अकीदे, ये मजहबी दास्तानों के नाम से ये नहीं लिखा। मजहबी दास्तानों के नाम से बुखारी, मुस्लिम, तिर्मिज़ी, अबू दाऊद, नसई, इब्न माजा, सिहाए सित्ता की रिवायतों को लेकर, उन रिवायतों की सनदों के ऊपर जो कलाम हुआ है, ढूंढ ढूंढ के सिर्फ जिरह करने वालों के कलाम को लेकर, जिरहें नकल नकल करके एक एक रावी को कज़्ज़ाब, वज़्ज़ा, जाहिल
और जो जो उसको कह सकते थे वो उन्होंने साबित कर दिया, उसके हवाले दे दिए, फलां मुहद्दिस फलां मुहद्दिस फलां मुहद्दिस। कोई रावी ऐसा नहीं होता जिसके ऊपर किसी एक ने भी तनकीद न की हो, लेकिन उसका भी उसूल है, उन उसूलों की बुनियाद पर रिवायत के सहत रावी के सही होने का हुक्म लगता है। इन्होंने जानने के बावजूद कसदन उसूलों की रियायत किए बग़ैर सिर्फ और सिर्फ ये ढूंढ करके कि ये रावी बुखारी के रुवात पर भी बाज नाकिदीन के लेकर जिनकी नाकिद जिनकी तनकीद मोतबर भी नहीं है वो ले के सब किताब लिख के भर मार दी कि इनको फ़लाँ ने कज़्ज़ाब कहा है, फ़लाँ ने वज़्ज़ा कहा है, फ़लाँ ने ये कहा है, फ़लाँ ने ये कहा है, फ़लाँ ने ज़ईफ़ कहा है, फ़लाँ ने ये कहा है, लिहाजा ये रिवायत नहीं है, ये हदीस रसूल नहीं है, ये मज़हबी दास्तान है, ये मज़हबी दास्तान है। इस तरह मज़हबी दास्तानें और उनकी हकीकत के नाम से उर्दू ज़ुबान में 5 जिल्दों में किताब लिखी, अहादीस सहीहा को मौजूए मजाक बना के रख दिया। ये थी गुमराही, मन युज़लिलिल्लाहु फला हादियला। अब ये चीज़ बहुत से दीनी तालीम रखने वालों को भी मुतासिर करने लगी और उनके ऊपर भी असरअंदाज होने लगी। अब अल्लामा हबीबुर रहमान कांदलवी ने ही उम्र आयशा के नाम से एक रिसाला लिखा और तमाम अहलुस सुन्नत वल जमात और तमाम अहादीस सहीहा का इनकार कर दिया और करके हदीसों को गलत साबित करके तारीख के हवाले से उनकी उम्र 16 साल साबित की, 19 साल की रिवायतें तारीख से साबित की। बदनसीबी की इंतहा देखो, हदीस रसूल पर एतबार नहीं है और मौर्रिख पर एतबार है, नबी पे एतबार नहीं, सहाबा पे एतबार नहीं, मुहद्दिसीन पर एतबार नहीं, मौर्रिखीन पर एतबार है। ये जितनी किताबें लिखते हैं मुनकरीन हदीस ये सब के सब मौर्रिखीन से हवाला देते हैं, क्योंकि हदीस का तो देना नहीं है उनको, तो मौर्रिखीन का हवाला देते हैं। हालांकि मौर्रिख का काम तहकीक नहीं है, वो रत व याबिस को जमा करता है, और मुहद्दिस का काम हदीस की तहकीक करना है, वो सच्चाइयों को जमा करता है। इन्होंने उल्टी गंगा बहा दी और लोगों को मौर्रिखीन से तो दबाया लेकिन मुहद्दिसीन से काटा और अलहदा कर दिया कि मुहद्दिसीन इस दुनिया के सबसे बड़े गुनहगार लोग हैं उनकी नज़र में, दुनिया के सबसे बुरे लोग उनकी नज़र में मुहद्दिसीन हैं। और ये मुहद्दिसीन पर रिमार्क, मुहद्दिस ऐसी बेहुदा रिमार्क जिसको पढ़ने के बाद एक मामूली आलिम को भी ज़मीर कहेगा कि ये इनाद और दुश्मनी के अलावा और कुछ नहीं, मामूली आलिम भी कहेगा कि ये इनाद और दुश्मनी। इस तरह इन्होंने किया। उधर अल्लामा तमन्ना इमादी ने किताबें लिखना शुरू की। एक किताब उन्होंने लिखी कि इब्ने जरीर तबरी इब्ने शिहाब जोहरी और इनकी हकीकत, ये थी दरअसल तफसीर और हदीस की जड़ काटने का काम, ऐसी मौर्रिखाना तहकीक के साथ, मुहद्दिसाना नहीं मुफस्सिराना नहीं, मौर्रिखाना तहकीकात के साथ बड़े काबिलियत के साथ उन्होंने ये किताब लिखी, जिसके अंदर उन्होंने ये बताया कि अगर इस्लाम की तारीख के अंदर इब्न जरीर तबरी न होते और इब्न शिहाब जोहरी न होते तो ये दास्तान न बन जाता इस्लाम, सिर्फ कुरान बाकी रहता और अल्लाह का दीन अपनी सही शक्ल में मौजूद होता। ये दोनों उम्मत के गद्दार हैं और इन दोनों ने मिलकर इस उम्मत को कुरान से काट करके रिवायात पर डाल दिया। रिवायात से मुराद जाहिलों की बातें, वो हदीस के इस्तिलाह की रिवायत नहीं, उर्दू की इस्तिलाह में जो रिवायात कहते हैं, यानी हकीकत रिवायात में खो गई, ये उम्मत खुराफात में खो गई। ये उन्हीं लोगों का शेर है सफ़तुर रहमान साबिर के मजामीन में है। इससे रिवायात से मुराद हदीस की रिवायतें नहीं है उनकी। तो इन्होंने ये साबित करने की कोशिश की कि इब्न जरीर तबरी शिया है और इब्न शिहाब जोहरी वो गुमराह इंसान हैं,
इन्होंने हदीसें गढ़ी हैं, कोई बात भी इनकी बयान की हुई अल्लाह के नबी की बात नहीं है। चूँकि पता है कि हदीसों की सनद अक्सर जाकर इब्ने शिहाब ज़ोहरी के ज़रिए ताबई ताबई से सहाबी फिर हुजूर तक पहुँचती है, इसलिए जड़ काटो, तो जड़ ही को इन्होंने काटा। और तफसीर की इब्तिदा और तफसीरी रिवायात की इब्तिदा तफसीर तबरी के ज़रिए से हुई है, अगरचे के उसमें रतब याबिस है पुराने मुफस्सिरीन के उसूल के मुताबिक, लेकिन बाद में मुहक्किकीन ने उसको सामने रख कर इब्ने कसीर और रूहुल मानी और दीगर मुहक्किक तफसीरें हमारे सामने आ गई। लेकिन बुनियाद रिवायात का ज़खीरा, तो ज़खीरा वहाँ मिलता है जो जो इस आयत के बारे में रिवायात हैं सब वहाँ मिलती हैं, फिर रिवायात को छट फटक कर इब्ने कसीर जैसे मुहद्दिसीन उसको निकालते हैं। तो एक वहाँ जड़ काट दी, एक जहाँ जड़ काट दी, ताकि इस उम्मत का रिश्ता मुफस्सिरीन से भी कट जाए, मुहद्दिसीन से भी कट जाए। अब फुकहा तो उनकी नज़र में कोई चीज़ ही नहीं है, उनका नाम लेने की ज़रूरत ही नहीं। इस्लाम दो चीज़ों से चलता है, कुरान हदीस। तरक तुफ़ी को ममरइन, ये बात उन्होंने इसलिए नहीं मानी कि वो हदीस नहीं मानते हैं, वरना हुजूर फरमा के गए दो चीज़ें छोड़ के जा रहा हूँ, किताबुल्लाह व सुन्नत रसूलिही, अल्लाह की किताब उसके नबी की सुन्नत, यानी वो अहादीस जो अमली ज़िंदगी के पैगाम देती हैं, वो अहादीस उसको सुन्नत कहा जाता है, वो छोड़ के हुजूर गए। पूरी उम्मत मानती है, ये नहीं मानते, ये कहते सिर्फ अल्लाह की किताब छोड़ के गए, उनका काम सिर्फ यही था। अब जब इस नज़रिए वालों ने इस सिलसिले में लिखना शुरू किया, तो जाहिर है जब कोई चीज़ खूब फैलती है और चंद दिमाग इसमें घुसते हैं और पाबंद किसी के भी नहीं होते, तो उनमें भी फ़िरक़े पैदा होना शुरू हो जाते हैं। जो किसी का पाबंद नहीं उनमें फ़िरक़े होंगे। हम किताब व सुन्नत के पाबंद हैं, हम इजमाए उम्मत के पाबंद हैं, इसलिए अहलुस सुन्नत वल जमात फ़िरक़ों में नहीं हैं, जमातों में हैं लेकिन फ़िरक़ों में नहीं बट गए अहलुस सुन्नत वल जमात। क्यों? इस वास्ते के वो किताब व सुन्नत और इजमाए उम्मत को हुज्जत मानते हैं, इस वजह से वो नहीं गुमराह हुए। और जितने गुमराह हुए वो या तो किताबुल्लाह को सबको छोड़ दिया तो गुमराह हो गए, किताबुल्लाह को लिया हदीस छोड़ दी इजमाए उम्मत छोड़ दिया तो गुमराह हो गए, किताबुल्लाह को ले लिया हदीस रसूल को ले लिया इजमाए उम्मत को छोड़ दिया तो भी गुमराह हो गए, तो भी अहले सुन्नत वल जमात से खारिज हो गए। अहले सुन्नत वल जमात का टाइटल नबी ने दिया है और वो है मा अना अलैहि व अस्हाबी, जिन अकीदों पर मैं हूँ और मेरे सहाबा हैं वही मोतबर है, बाकी सब गैर मोतबर है। चुनाचे इमाम इब्ने तैमिया रहिमहुल्लाह फरमाते हैं कि मा अना अलैहि से नुसूस मुराद हैं व अस्हाबी से इजमा मुराद है। लिहाजा तीन चीज़ों को मिलाकर मानने वाले अहले सुन्नत वल जमात हैं। जो बात कुरान से साबित हो जाए वो तस्लीम, जो बात सुन्नत रसूल से साबित हो जाए वो तस्लीम, और जो बात इजमाए उम्मत से साबित हो जाए वो भी तस्लीम। अगर इसमें से एक चीज़ कभी मुनकिर है अहले सुन्नत वल जमात से खारिज है, या तो गुमराह है या और आगे बढ़ जाए तो मुर्तद है, वो काफिर है। गुमराही के भी दर्जे हैं, कुछ गुमराहियाँ कुफ्र नहीं हैं और कुछ गुमराहियाँ कुफ्र तक पहुँचा देती हैं, उसकी तफसील का मौका नहीं, मगर मैं आपको ये बता रहा हूँ कि ये फ़िरका अब मुख्तलिफ राय लेके आना शुरू किया। इसमें सबसे ज़्यादा गुस्ताख और नहायत बदतमीज़ और बेहुदा बेईमान फ़िरका मुनकिरीन हदीस का जो है, उसका कहना यह है कि नबी की इताअत मुसलमानों पर लाजिम है ही नहीं, सिर्फ कुरान की इताअत लाजिम है, और कुरान भी अपनी समझ से या मुअर्रिखीन की मदद से समझी हुई बात पर अमल होगा, और नबी की इताअत मुसलमानों पर मुतलकन वाजिब है ही नहीं। ये सबसे खबीस उनका तबका है। दूसरे दर्जे में जो तबका है वो ये कहता है कि
नबी की जो इताअत है वो मुसलमानों पर वाजिब है, लेकिन मिन हैसु हुआ रसूल वाजिब नहीं है, मिन हैसु हुआ मरकज़ुल मिल्ला, उनके मरकज़े मिल्लत होने की वजह से वाजिब है। यानी हाकिम इस्लाम होने की वजह से, हाकिम इस्लाम चूँकि वो हाकिम थे अपने दौर में, मुसलमानों के अमीर वही थे, तो वो उनको मरकज़ मिल्लत कहते हैं, यानी हुकूमत का ज़िम्मेदार मुसलमानों का। तो कहते हैं नबी की इताअत उनकी रिसालत की वजह से वाजिब नहीं है, बल्कि उनके मरकज़ मिल्लत होने की वजह से वाजिब है। इसलिए जब तक वो थे उनकी इताअत की गई, फिर जब वो नहीं रहे तो सिद्दीक़ अकबर का ये मकाम हो गया, फिर उमर फ़ारूक का हो गया, फिर उस्मान गनी का हो गया, और आज भी वो ये कहते हैं और अंग्रेज़ों के दौर में कहते रहे। इस वक्त क़ुरान की इताअत और अंग्रेज़ हुक्मरान की इताअत यानी मलिक अलजबत की इताअत वाजिब है, नबी की इताअत वाजिब नहीं, ये कहते रहे। आज भी ये तबका उनका ये कहता है कि जैसे मिसाल के तौर पर इस वक्त में ये मोदी और अमित शाह मुल्क चला रहे हैं, वो वज़ीर दाखिला हैं या वज़ीर आज़म हैं, तो वो ये कहेंगे कि सिर्फ क़ुरान की इताअत और हमारे वज़ीर आज़म की इताअत हमारे ऊपर वाजिब है, नबी की इताअत सहाबा की इताअत हम पर वाजिब नहीं। ये उनसे ज़रा नीचे थोड़ा उतरा है, या कहो कि थोड़ा ऊपर चढ़ा है, मगर हिदायत में फिर भी ये भी नहीं आया। क्यों? इस वास्ते कि नबी की इताअत के बारे में क़ुरान ने कोई सराहत नहीं की, अलल इतलाक उनकी इताअत का हुक्म दिया है। इस वजह से ये इनकी अक्ल की पैदावार है। क़ुरान में कहीं ये नहीं है कि नबी को हाकिम होने के एतबार से मानो, ये कहीं भी नहीं क़ुरान में, लेकिन ये इनकी अक्ल की पैदावार है। अब एक तीसरा तबका है जो इन दोनों से ज़रा गनीमत नगर, मगर वो भी पल्ले दर्जे का गुमराह है, मगर इन दोनों से ज़रा गनीमत है। वो ये कहता है नबी की इताअत वाजिब है, उस वक्त भी थी अब भी है, मिन हैसुल हाकिम भी वाजिब है, मिन हैसुल रसूल भी वाजिब है, लेकिन हमारी मजबूरी ये है कि हमारे पास उनकी बात सही तरीके से पहुंचने का कोई यकीन नहीं है, इसलिए हम शक पे अमल नहीं कर सकते। हम यकीन न होने की वजह से माजूर हैं, इसलिए हम हदीसों पे अमल नहीं करेंगे। ये तीन फ़िरक़े उनके अंदर बन गए और तीनों के तीनों गुमराह हैं, खारिज इस्लाम हैं, उनका इस्लाम से दीन से कोई ताल्लुक नहीं। अब आखिरी बात मैं आपको बताता हूँ कि अगर ये लोग कहें कि हम हर चीज़ क़ुरान से बताते हैं, तो आप इतने सवालात कर सकते हो कि उनको नानी याद आ जाए, क्योंकि क़ुरान उसका जवाब नहीं दे सकता, क़ुरान उसका जवाब नहीं दे सकता। आप इतने सवालात आम आदमी कर सकता है उनसे, आप उनसे पूछिए कि नमाज़ फ़र्ज़ है कि नहीं, क़ुरान में है नमाज पढ़ना, तो हाँ भाई क़ुरान में है, अकीमुस्सला था, वो इनकार कैसे करेंगे? अकीमुस्सला क़ुरान में 62-63 मरतबा बल्कि उससे भी ज़्यादा आया है, नमाज पढ़ो नमाज पढ़ो नमाज पढ़ो, नमाज कायम करो। तब आप उनसे पूछिए कि आप क़ुरान मजीद से बताइए कि कायम करने का क्या मतलब होता है और सलात का क्या मतलब होता है। हम डिक्शनरी से नहीं मानेंगे, क़ुरान में से बताइए आप, और डिक्शनरी भी ढूंढ के लाओ, माने तो ला के बताओ, डिक्शनरी से ही बता दो। इसलिए कि डिक्शनरी में इकामत के माने हैं खड़ा करना, नमाज खड़ा करने का क्या मफहूम है आप बताइए हमको, कैसे खड़ा करें नमाज को? नमाज कोई चीज़ है क्या हम ला के खड़ा करने के वास्ते? कैसे खड़ा करें नमाज को? इकामत के माने अरबी डिक्शनरी में किसी चीज़ को सीधे खड़े करने के, अपने बल पे खड़े करना,
जैसे आप एक लकड़ी सीधी खड़े कर दें तो इसको कहेंगे इकामत, कायम करना। इकामत के माने डिक्शनरी में ये हैं, कुरान में क्या है आप बताइए कि इकामत के क्या माना है कुरान में। और अगर डिक्शनरी के माना है तो क्या खड़ा करना पांच वक्त, वो उनसे पूछिए। उसके बाद क्या खड़ा करना, तो कुरान कहेगा सलात को खड़ा करो, अकीमुस्सलाह, सलात को खड़ा करो। तो आप पूछिए कि सलात के क्या माना है। ये जो उठना बैठना सिजदा करना कुरान पढ़ना किरत करना ये करना वो करना तकबीर तहरीमा अगर है तो कुरान में बताओ, और अगर कुरान में नहीं है तो इसको नमाज कहते हैं कुरान से साबित करो, कुरान में तो है नहीं इसको नमाज कहते हैं कुरान से साबित करो। और अगर नहीं तो एक आदमी आएगा डिक्शनरी लेकर और वो कहेगा कि सलात के एक माना है दुआ पढ़ना दुआ करना, सलात के एक माना है रहमत उतारना, सलात के एक माना है कूलों को हिला हिला के नाचना। तो एक सरफिरा बोले कि मैं रोज़ाना पांच वक्त मस्जिद में आके नाच के जाऊंगा, क्योंकि डिक्शनरी बताती है कि सलात के माने नाचने के हैं। तो आप अहले कुरान कहलाए जाने वाले बोलो कि नहीं वो उसको नमाज नहीं बोलते, उसको सलात नहीं बोलते, सलात इसको बोलते हैं कुरान में बताओ, कुरान से साबित करो। डिक्शनरी तो लोगों ने लिखी है, अल्लाह ने नहीं उतारा है डिक्शनरी को, आप कुरान से साबित करो कि कुरान में कहाँ है। एक नमाज भी नहीं साबित की जा सकती कुरान से, नमाज सिर्फ नमाज पढ़ने का हुक्म साबित किया जा सकता है, अकीमुस्सलाह, और वो भी ऐसे अल्फाज में जिन अल्फाज के माना मुतअद्दद हैं डिक्शनरी में, कौन से माना अल्लाह बोलना चाह रहे हैं वो तय नहीं कर सकते, और इसके कोई सोर्सेस नहीं कि आप अल्लाह से पूछें आप अकीमू बोलकर क्या बोलना चाह रहे थे, अस्सलात बोलकर क्या बोलना चाह रहे थे, अल्लाह मियाँ से पूछो, अल्लाह मियाँ से पूछने का कोई रास्ता अब मौजूद नहीं। और हम तो बोल सकते हैं कि कुछ तो भी इल्हाम इल्हाम बाकी है, अच्छे ख्वाब बाकी हैं, मगर वो तो वो भी नहीं बोल सकते इस वास्ते कि वो तो कहते हैं कि आसमान बसीत है, ना इसमें से कोई जा सकता है ना आ सकता है, लिहाजा वही आ भी नहीं सकती बता भी नहीं सकती, इनको कुछ भी नहीं बता सकते, तो कहाँ से साबित करेंगे। नंबर दो, कुरान कहता है आतुस ज़कात, जहाँ नमाज का जिक्र है वहाँ ज़कात का जिक्र है, आतुस ज़कात, ज़कात अदा करो। आतू के माने हैं लाओ, डिक्शनरी में आतू के माने हैं लाओ दो, ये माना है, और अज़्ज़कात के माने हैं पाकीज़गी सफाई, ये ज़कात के माना है। अगर एक सरफिरा कह दे कि भाई मैं हर साल मेरे पैसे धो के रख ले रहा हूँ तो ज़कात अदा हो गई मेरे, तो आप उसको कैसे कहेंगे कि ज़कात उसको नहीं कहते, बल्कि ज़कात इसको कहते हैं किसी आदमी के पास निसाब के बकदर माल जमा हो जाए और ये माल खर्चे में साल भर तक ना आए, पूरा एक साल गुजर जाए तो इसका 40वां हिस्सा यानी 2.5 वो अल्लाह के नाम पर गरीबों को दे दो, इसको ज़कात कहते हैं। सारी दुनिया के मुसलमान क्या काफिर भी जानते हैं पढ़े लिखे कि मुसलमानों में ज़कात किसको कहा जाता है, लेकिन आप मुनकर हदीस से पूछो कि कुरान से बताओ कि ज़कात के क्या माने, कुरान से बताओ। कुरान मजीद में कहा गया है मन शहीद मिनकुम अश्शहर फलयसुम, जो रमज़ान का महीना पाए उसे चाहिए कि रोज़ा रखे। शहर हर महीने को कहते हैं, यहाँ पर अश्शहर पर जो अलिफ लाम है वो ख़ास महीने को कहा, और ख़ास महीने का पहले ज़िक्र आ चुका है और वो रमज़ान है, इसलिए हम तो कहेंगे कि रमज़ान का महीना, लेकिन आप ये सब तावीलात को नहीं मानते मुफस्सिरीन के, इसलिए आप बोलो कि यह शहर से कौन सा महीना मुराद है। और फल यसुम के माना है अपने आप को रोक ले, तो क्या घर में रोक ले, ऑफिस में रोक ले, बैतुल खला में रोक ले, कहाँ रोक ले, ये आप साबित करके बताओ कि कहाँ रोक ले, वो लुगत से बताओ डिक्शनरी से बताओ कि कहाँ रोक ले तो रोज़े के हुक्म पर अमल होगा, उनसे पूछिए आप सवाल कीजिए।
इसी तरीके से नमाजें पांच वक्त पढ़ी जाती हैं। पांच वक्त नमाज पढ़ने का हुक्म कुरान में कहाँ है बताइए? अब वो लोग मानते भी नहीं, वो सुबह की एक नमाज़ मानते हैं, शाम की एक मानते हैं, वो भी कुरान से तावील करके मानते हैं, लेकिन पांच नमाजें नहीं मानती। हम लोग कुरान ही की आयत से पांच नमाजों की भी तफसीर करते हैं और अहादीस सहीह हमारे लिए बहुत काफ़ी है, खमसु सलवातीन इफ्तरज़हुन्नल्लाह, क्योंकि हम नबी को भी मानते हैं, उनकी बातें भी मानते हैं, हमारे लिए वो बहुत काफ़ी है। लेकिन वो साबित करें कि कहाँ हैं पांच वक्त की नमाजें, तो वो यही बोलेंगे कि हम भी नहीं, हम मानते ही नहीं पांच वक्त की नमाजें हैं, नहीं मानते। अब पांच वक्त की नमाजों का इनकार करने वाला क्या होता, किसी भी आलिम से पूछ लीजिए। फिर कुरान मजीद में है कि वलिल्लाही अलन्नासी हिज्जुल बैती मनिस्तता इलैही सबीला, जिस शख्स के पास सलाहियत हो, इस्तेताअत हो, तो उसको बैतुल्लाह का इरादा करना चाहिए। अब लुगत के एतबार से हिज के माने हैं कस्द, नियत, इरादा, और बैत बैत है घर को कहते हैं। कौन सा घर, बैतुल्लाह तक नहीं कहा गया है यहाँ पर, कौन सा घर वो साबित करें कि कौन से घर को जाना। और कस्द के माना, हज के माना है इरादा करना, कस्द करना। अहलुस सुन्नत वल जमात क्या कहते हैं कि ख़ास दिनों में ख़ास मकामात पर ख़ास किस्म के आमाल जो अहादीस से साबित हैं उनके करने के इरादे को हज कहा जाता है। ये तारीफ़ फुकहा बयान करेंगे, ये तारीफ़ मुहद्दिसीन बयान करेंगे, लेकिन मुनकिर हदीस से पूछो कि हज के माने इरादे के हैं और बैत के माने घर के हैं, तो दोस्त के घर के जाने का इरादा करो, अपने घर जाने का इरादा करो, खाला के घर को जाने का इरादा करो, इतने पैसे खर्च करके बैतुल्ला जाने की क्या ज़रूरत है, वहाँ क्यों जाना है। मेरे दोस्तों अजीज़ो, दीन मजाक बन जाएगा अगर हम उनसे बातें करने शुरू करेंगे, दीन मजाक बन जाएगा। हमें डर लगता है ये बातें बोलने के लिए, कहीं अल्लाह को नाराज़गी ना हो जाए कि उसके दीन के बारे में हम ऐसी बातें बोल रहे हैं, लेकिन बोलना इसलिए है कि अगर उनसे आप ये सवाल नहीं करेंगे तो उनका दिमाग ठिकाने नहीं लगेगा, इसलिए उनसे ये सवाल करना है। हर चीज़ कुरान में नहीं है, कुरान इशारे की ज़ुबान है जो नबी समझता है, और नबी को अल्लाह ने अलग से इल्म दिया है, और कुरान में जो अल्लाह ताला ने सिर्फ कोड वर्ड यूज़ किए हैं उस कोड वर्ड्स के पीछे क्या अल्लाह चाहते हैं ये अल्लाह का पैगंबर बताएगा। अल्लाह के पैगंबर के अलावा किसी के पास कोई सोर्स नहीं है बताने का, सिर्फ नबी बताएगा, वरना कुरान तो कुछ भी नहीं समझा जा सकता, ना कुरान पे अमल किया जा सकता। वो खुद भी नहीं कर रहे हैं कुरान पे अमल, वो खुद भी ईमान नहीं लाए हुए हैं कुरान की आयतों पर, मनमानी कर रहे हैं, और इसे कह रहे हैं कि नबी का काम सिर्फ, या यहाँ तक कहते हैं बाज़ इस तबके के लोग, हम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को नहीं जानते, हम सिर्फ मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह को जानते हैं, यानी बहैसियत रसूल मानते ही नहीं हैं हम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को नहीं जानते। एक खबीस ने लिखा है उनके कि हम मोहम्मदुर रसूलुल्लाह को नहीं जानते, हम सिर्फ मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह को जानते हैं। वो रसूल उस वक़्त तक थे जब तक के कुरान उम्मत को दे दिया, जब कुरान उम्मत को दे दिया तो वो नहीं। अरे एक कहते हैं कि रसूल की हैसियत हमारे और खुदा के दरमियान में पोस्टमैन की है, जैसे डाकिये का काम सिर्फ आपका ख़त आपको दे देना है और आपको कोई बात कहना उसके ज़िम्मे नहीं है और उसकी बात सुनना आपके ज़िम्मे नहीं है, इसी तरह रसूल की कोई बात सुनना आपके ज़िम्मे नहीं है और रसूल के ज़िम्मे नहीं है हमें कोई हिदायत देना, सिर्फ हमारा लेटर कुरान जो अल्लाह की तरफ से लाया है वो दे के बीच में से हट जाओ, हम जाने अल्लाह जाने और आप बीच में से हटो, नबी की कोई ज़रूरत नहीं। आप सोचो कि ऐसे लोगों को क्या मोमिन बोल सकता है कोई जिंदा ज़मीर, ये मोमिन नहीं है। फिर अगर ये लोग जगह जगह फैल रहे हों
और इबादत गाह बना रहे हों मस्जिद के नाम पर, तो हमें फितना तो नहीं करना है और कानून को अपने हाथ में नहीं लेना है, इससे नुकसान हमारा ही होता है। लेकिन हमें पूरी कोशिश करना है समाजी अखलाकी तौर पर, जो लोग माशाल्लाह सियासत में हैं वो सियासी तौर पर, जो मुसलमान समाजी कारकुन हैं वो समाजी तौर पर, जो उलमा हैं वो इल्म की रोशनी में, जो लोग जी असर हैं वो अपने असर रसूख से, जो लोग बिजनेसमैन हैं दौलतमंद हैं वो अपना सरमाया खर्च करके सर्फ करके इस बात को नामुमकिन बना दिया जाए कि कोई हमारे नबी का इतना बदतरीन दुश्मन वो मस्जिद के नाम से बस्ती के अंदर कोई इबादतगाह बनाए। तेरा जो भी बना लेना है बना ले, जो नाम रखना है रख ले उसका, लेकिन वो नाम क्यों रखते हो जो इस्लाम की खसूसियत है, वो नाम तुम क्यों रखते हो? मुसलमान बनो तो रखो और मुसलमान नहीं बनना है तो, जैसे हम कादियानी से कह रहे हैं कि तू कुछ भी मिर्ज़ावाड़ा नाम रख ले उसका, लेकिन मस्जिद नहीं बोल सकता उसको, इसी तरीके से इनसे भी हमको यही कहना है। और इनसे कोई दोस्ती नहीं, कोई रिश्तेदारी नहीं। हाँ, अगर समझने की उम्मीद है तो समझाइए, ऐसे ही बस ख्यालात मुतासिर हुए हैं तो लाके उलमा से मिला दीजिए, और अगर वो ज़िद पर है बसीरत के साथ भटक गया है तो अब उससे हमारा कोई ताल्लुक नहीं। قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا هميشہ کے لیے دشمنی ہمارے تمہارے بیچ میں آ گئی ہے، بغض آ گیا ہے ہمارے تمہارے بیچ میں۔ आप बोलेंगे दुश्मनी बहुत बुरी चीज़ है इस्लाम में, लेकिन अगर ये अल्लाह के लिए हो तो ऐन ईमान है। हुजूर अलैहिस्सलाम से पूछा गया अय्युरल ईमानी औसक, ईमान की सबसे मजबूत कड़ी कौन सी है? जवाब मिला अल हुब्बु फिल्लाह वल बुग्ज़ु फिल्लाह। ये बुग्ज़ अल्लाह के लिए है, अल्लाह के नबी के लिए है ये बुग्ज़, ये बुग्ज़ हमारे ऊपर लाजिम है। यहाँ भी अगर मोहब्बत जताएंगे तो अपना ईमान घाटे में और ख़तरे में डालेंगे हम। बदा बैनना व बैनकुम अल अदावतु वल बग़्ज़ाउ अबदन, कब तक के वास्ते भाई? हत्ता तुमिनु बिल्लाहि वहदा, तौबा करके आ जाओ सही रास्ते पर, फिर हम तुम भाई भाई, फिर हम इख़वानुना फिल इस्लाम हैं, सब इस्लामी बिरादरी हैं। अगर इस्लामी अकीदों में आ जाओ और अगर नहीं आते उसी पे रहना चाहते हो तो बदा बैनना व बैनकुम अल अदावतु वल बग़्ज़ा, दीवार खड़ी हो गई है, तुम दूसरी दुनिया के बासी हो हम दूसरी दुनिया के। हाँ, कोशिश की जब तक गुंजाइश है, दावत देना समझाना, और जब ये इत्मीनान हो जाए कि ये शख्स जानता बूझता भी मानने को तैयार नहीं, अपना ईमान बचाने के लिए उनसे जुदा हो जाना हम पर लाजिम है और ज़रूरी है, और मिल्लत को भी दूर करना और दूर रखना उलमा की ज़िम्मेदारी है, अइम्मा की ज़िम्मेदारी है। तो भाई, बातें तो और बहुत हैं समझाने के वास्ते, और दलाइल भी बहुत सी हैं, उनकी बातें भी बहुत सी हैं, उनके नज़रिए भी मुख्तलिफ हैं, जदीद भी कुछ आ गए हैं आजकल, और उन सब को भी समझाने की ज़रूरत है, लेकिन कितना भी कहो खुलासा यही निकलेगा। और अब हमारे पास वक्त भी नहीं, हमको सुबह पढ़ाना भी है और सफ़र करके जाना भी है यहाँ से 4 घंटे का, इस वजह से मैं इतनी ही बातों पर अपनी बात ख़त्म करता हूँ। और आप लोगों को अल्लाह के नाम पर दर्दमंदाना अपील करता हूँ, उलमा से जुड़े रहिए। अब इस दौर में जो आलिम से जुड़ा हुआ नहीं है उसकी हिदायत की बका की कोई ज़मानत नहीं, आलिम से जुड़े रहिए। कितना ही लोग रोकें, मुसीबत यह है कि बहुत से मुसलमान भी मुसलमानों को उलमा के साथ ज़्यादा रहने से रोक रहे। तो किसी की मत मानिए, किसी की मत मानिए,
उलमा से जुड़े रहिए, अच्छे काम जो आप कर रहे हैं वो करते रहिए, अगर आप सोशल वर्क कर रहे हैं तो करिए, अगर आप वेलफेयर खिदमत अंजाम दे रहे हैं तो दीजिए, अगर आप तालीमी खिदमत अंजाम दे रहे हैं तो दीजिए, अगर आप जो है रफाही काम कर रहे हैं तो करिए, अगर आप दावती मेहनतें कर रहे हैं तो करिए, आप तहरीक सलात से जुड़े हुए हैं तो जुड़े रहिए, आप जो भी अच्छे काम कर रहे हैं हम आपको आपके अच्छे कामों से, दीनी कामों से जुड़ा नहीं रहे हैं, उन कामों के करने के बावजूद और उन तमाम दीनी खिदमात के बावजूद हर मोमिन को इस दौर में बिलखुसूस आलिम से जुड़े रहने की ज़रूरत है, आलिम से दोस्ती करने की ज़रूरत है। नहीं करोगे तो दोस्तों खून रोगे और पछताओगे, इसलिए कि बसा औकात अमल पूरे इखलास से हो जाता है लेकिन इल्म की रोशनी में नहीं होता तो अल्लाह उसे रद्द कर देते हैं, मरदूद हो जाता है वो अमल। इसलिए उलमा की हर जमात वाले को ज़रूरत है, किसी भी जमात से ताल्लुक़ हो, किसी भी अच्छे काम से लगा हुआ हो, मगर उलमा से मुस्तगनी नहीं हो सकता। ये एक अमानत है, हर जगह बता रहा हूँ, खम्मम के मुसलमानों को भी बता रहा हूँ, आप गिरह में बांध लीजिए, अगर आप ये बात भूल जाओगे तो क़यामत के दिन आपको पछताना पड़ेगा। हम इंशाअल्लाह बरी हो जाएंगे। हिदायत की ज़मानत उलमा से जुड़े हुए रहने में है। अगर उलमा ज़्यादा मुत्तकी नहीं नज़र आ रहे हैं और उलमा ज़्यादा अमल करते हुए भी नहीं दिखाई दे रहे हैं, तब भी वो उनका पर्सनल प्रॉब्लम है, अल्लाह को वो जवाब दे लेंगे, लेकिन इल्म उनके पास है, इस वजह से आप उनसे इल्म लीजिए। और कितना बड़ा मुत्तकी आदमी गैर आलिम है उसकी इत्तबा मत कीजिए। हज़रत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने ख़ुद इससे अल्लाह से पनाह मांगी, और वो दुआ भी मैं आपको सिखा देता हूँ जो हुजूर अलैहिस्सलाम ने मांगी है। हुजूर अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ मांगी है और इसी दुआ पर हम अपनी गुफ्तगू ख़त्म करते हैं। अल्लाह हम सब के हक़ में ये दुआ नबी की कबूल फरमा ले। अल्लाहुम्मा ला युद्रिकनी ज़मानुन वला युद्रिकु ज़मानन ला युत्तबउ फीहिल अलीम ولا يستحيا فيه من الحليم। ए अल्लाह, मैं उस ज़माने को न देखूं और मेरे सहाबा भी उस ज़माने को न देखें। ए अल्लाह, हम लोग भी उस ज़माने को न देखें जिसमें आलिम की इत्तबा नहीं की जाती और नेक लोगों से शर्म नहीं की जाती। ये हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ मांगी कि ऐसा ज़माना मैं भी न देखूं, मेरे सहाबा भी न देखें, ऐसा ज़माना जिसमें उलमा का इत्तबा नहीं है और औलिया अल्लाह से शर्म नहीं है। ये दौर हम ना अल्लाह के नेक बंदों से हया करते हैं और ना हम उलमा की इत्तबा करते हैं। हर शख्स इंटरनेट का मुरीद बन गया है, जो वहाँ आए अच्छा बुरा सब लेते जाओ और उसके ऊपर अमल करते चले जाओ। आपको मालूम होना चाहिए हज़ारों से मुतजावस यहूदियों ने इस्लाम के नाम से साइट बना रखी। मगरिब के इस्लाम दुश्मन ताकतों ने बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटियों के अंदर इस्लामी शोबे कायम करके यहूदी स्कॉलर्स से इस्लामियात पढ़ा करके मुसलमानों के अरबों के बच्चों को दहरिए बनाकर लिबरल इस्लाम का टाइटल दे करके उन्हें पूरे नेट पे फैला दिया है और वही सब पर छाए हुए हैं। उलमा की ज़बान, उलमा की आवाज़ मस्जिद के दरवाज़े के बाहर नहीं जा रही है और उन नाम नेहाद मगरबी लिबरल इस्लाम के दाइयों की आवाज़ पूरे आलम में फैली हुई है। वजह क्या है? आप भी उनसे ही जुड़े हुए हो, उलमा से नहीं जुड़े हुए हो। अगर आप उलमा से जुड़े हुए होते, हक़ को उनसे लेते, सही अकीदे लेते, सही इल्म लेते, अपने दोस्तों में साथियों में शेयर करते, तो उनकी बात आगे बढ़ती।
जब तक आवाम उलमा से जुड़े हुए थे, इल्म हर कच्चे पक्के मकान में दाखिल था, और जब से उलमा आवाम उलमा से कट गए हैं, हर तरफ जहल का अंधेरा छाया हुआ है। इल्म की रोशनी मदरसों में मस्जिदों में महदूद होकर रह गई। इसको बाहर निकालो, उम्मत तक पहुँचाओ, उलमा के पैगाम पहुँचाओ, उलमा से दीन सीख के दूसरों तक पहुँचाओ। आलिम बनना ज़रूरी नहीं है, उलमा की सोहबत ज़रूरी है। अल्लाह मुझे आपको सबको तौफीक अमल नसीब फरमाए। आमीन। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।